मोड पे रखेंगे. अ काइंड रिक्वेस्ट टू ईच एंड एवरीवन सिटिंग देयर इन द ऑडियंसेस, प्लीज पुट योर सेल फोन ऑन साइलेंट मोड. स्पेशली टू द स्टूडेंट्स, जो भी बच्चे या ऑडिटोरियम में हैं, वंस द फंक्शन स्टार्ट्स, जस्ट अ पीस ऑफ इंस्ट्रक्शन टू यू ऑल, इफ यू वांट टू गो आउट ऑफ द ऑडिटोरियम, यू आर नॉट बीइंग अलाउड टू यूज द फ्रंट डोर. अगर किसी ने बाहर जाना है बिकॉज ऑफ एनी इमरजेंसी, तो यू आर रिक्वेस्टेड टू यूज द बैक डोर ओनली. फ्रंट डोर से, फ्रंट डोर से कोई भी एक्सेस नहीं होगा जब फंक्शन शुरू हो जाएगा. Everyone to please be seated and maintain the decorum as our guests are about to arrive. Ladies and gentlemen, bachcho, aap dekh sakte hain hamare guests stage pe arrive kar chuke hain. Aapse request hai, taaliyon se agar aap sundar swagat hai. Seeing the arrival of our chief guest and guest of honor, joined by the internal dignitary of SRM Institute of Science and Technology, Delhi NCR campus. Once again, a big hand of applause to our guest. Thank you. आप बैठ सकते हैं. मैं उम्मीद करती हूँ रिक्वेस्ट एवरी स्टूडेंट, जो इंथुजियाज्म का अभी परिचय आपने अपनी तालियों के शोर के साथ दिया है, सेम उसी इंथुजियाज्म के साथ आप अपनी डिसिप्लिन का परिचय भी देंगे. देयरफॉर आई एम एक्सपेक्टिंग दैट यू विल बी मेंटेनिंग साइलेंस discipline to make this program successful. Thank you. Well, let me start with a shair by Khwaja Mir. Sair kar duniya ki ghafil, zindagani fir kahan, zindagani gar rahi to naujawani fir kahan. Warm welcome on the occasion of World Tourism Day and the celebrations being organized by SRM Institute of Catering Technology and Hotel Management under the flagship of SRM Institute of Science and Technology, Delhi NCR campus, Ghaziabad. Heartiest welcome and thanks to our chief guest, Mr. Rishabh Tandon, Area Director, HR, IHT, and our guest of honor, Chef Vijay Lakshmi from MasterChef Season 2, for gracing the occasion with your glorious presence. Taaliyon ka shor thoda zyada hoga to behtar lagega. Earnest welcome to very respected and dearest members from SRM NCR family, Professor N.M. Mishra, Dean, Department of Management Studies, Professor Naveen Ahlawat, Dean, Campus Life, Deputy Registrar, Dr. S. Viswanathan, and Vice Principal, SRM Institute of Catering Technology and Hotel Management, Mr. Yatinder Kumar. Thank you for taking the time. Acknowledging the best wishes received from the Dean, Professor D.K. Sharma, and the admissions, Professor R.P. Mahapatra. A kind welcome to Dr. Arun Tyagi ji, Principal CPS International, Modinagar, and President Khel Purushottam Samiti Uttar Pradesh, HODs from various departments, faculty and staff members, our very special guest students from the schools like Maharishi Dayanand School, Modinagar, DN Public School, Modinagar, BT Public School, Modinagar, Three Dots Public School, Modinagar, BR Ambedkar Inter College, Ghaziabad, and St. Thomas School, Modinagar. Thank you everyone and a hearty welcome to you all. Well, as we all have gathered here for the celebration of World Tourism Day, so who doesn't enjoy traveling to new locations?
seeing new sights, making and saving memories for lifetime. No matter how busy we are, hum kitne bhi busy kyun na ho, we make time to explore despite all our hectic schedules. Well, if we go back into the ancient history, tourism can be traced back to the Shunzi period in ancient China, when kings constructed roads and built way stations for travelers. In the Middle Ages, travel became even more important for religious and pilgrimage traditions. We all know the contribution of the travelers like Ibn Battuta. We used to say Ibn Battuta bagal mein joota. So it's because he was a very renowned traveler. So Captain James Cook, Marco Polo, Charles Darwin, Vasco da Gama, whose discoveries actually have created history. Well, the first World Tourism Day was celebrated on 27 September in the year 1980 to mark the anniversary of a vital milestone in global tourism. It was the day when the United Nations World Tour Organization's statutes were adopted and established in the year 1970. It was also an appropriate choice because it marks the beginning of the season in the southern hemisphere and the conclusion of the high season in the northern hemisphere. Well, about today's theme of this very celebration, that is Incredible India, Dekho Apna Desh. India is a land of beautiful cultures and traditions, always attracting travelers and explorers of all over the world. India has witnessed the visit of great foreign travelers starting from Megasthenes, Marco Polo, Al-Masudi, Fayyam, Huizenga, and Abdul Razak. And all these travelers have appreciated the beauty of Incredible India through their poetries, books, and travelogues, etc. We all are very much interested into tourism, but the last 2 years have been good for tourism industry, and as the world faced an unprecedented global health, social and economic emergency because of COVID-19 pandemic, travel and tourism is among the most affected sectors, with airplanes on the ground, hotels and resorts closed, and travel restrictions put in place virtually all over the world. COVID-19 actually has caused and harmed people's livelihoods and world economy, and forced the tourism industry to adapt sustainable tourism by adopting a persuasive strategy of survive, revive, and thrive. Today, as we are celebrating the World Tourism Day, we also applaud the work of friends who kept alive our wanderlust dreams through virtual tours, safaris, blog articles, blogs, and snapshots during one of the toughest phases of tourism industry. This is all, nutshell, the history and present of the tourism. Moving ahead, upholding the customary Indian tradition of seeking divine blessings, before commencing any festivities, I would request our dignitaries on the dais to please proceed towards the ceremonial lamp and kindle it to begin the event with positive energy. I will be requesting two students, Mukul, Nitin, Varsha and Tanvi, to join us for the lamp lighting. Goddess Saraswati
And for this, I am pleased to request the entire gathering to rise for Saraswati Vandana. A kind request to everyone sitting in the audience to please stand up for the Saraswati Vandana. Distinguished members from SRM ISD NCR family to kindly felicitate our guest of honor, Chef Vijay Lakshmi, with a bouquet and a memento as a token of love. Dr. Dombya Bhatt, along with our internal dignitaries, felicitating and welcoming our guest of honor, Chef Vijay Lakshmi. Bharatiya Kho Kho Sangh and President Khel Protsahan Samiti Uttar Pradesh sitting in the audience. I now am requesting members of team event management. Because of some urgent work, Dr. Tyagi hasn't been present over here at this very moment. We hope and we expect that we will be receiving his best wishes and greetings for the success of this very event. Moving ahead, I may now request Head Training and Placements, SRM ISD NCR Campus, Dr. Dombya Bhatt, to greet Dean FMS, Professor N.M. Mishra Ji, with a beautiful bouquet of flowers. Department of Chemistry, Dr. Pallavi Jain is requested to welcome Dean Campus Life, Professor Naveen Nawat.
चीफ सुपरिंटेंडेंट एग्जामिनेशंस डॉक्टर रंजना दुबे जी से हमारा रिक्वेस्ट है कि वो हमारे डिप्टी रजिस्ट्रार डॉक्टर एस विश्वनाथन सर का एक फूलों का खूबसूरत गुलदस्ता देकर उनका स्वागत करें। डॉक्टर रंजना दुबे, वेलकम इन डिप्टी रजिस्ट्रार डॉक्टर एस विश्वनाथन। मिस आकांक्षा मित्तल, आप स्वागत करेंगी मिस्टर यतिंद्र कुमार, वाइस प्रिंसिपल एसआरएम इंस्टीट्यूट ऑफ केटरिंग टेक्नोलॉजी एंड होटल मैनेजमेंट, एंड शी विल बी प्रेजेंटिंग अ कलरफुल बुके टू सर। बच्चे थक गए लग रहा है। स्वागत भाषण के लिए आमंत्रित करना चाहती हूँ वो व्यक्ति इज द मोस्ट apt पर्सन फॉर दिस वेलकम एड्रेस, बिकॉज आप यहाँ आए उनके लिए एक बॉस है, वो है गेस्ट। जिस पल गेस्ट का इनविटेशन जाने से शुरुआत होती है, उस पल से लेके गेस्ट के विदाई के मोमेंट तक, जो व्यक्ति, जो सज्जन अभी आपके स्वागत भाषण के लिए आपके सामने आएंगे, ही यूज्ड टू लुक इनटू एवरी सिंगल एंड फाइनेस्ट डिटेल्स, और ये उनका ही प्रयास है, उनका ही मोटिवेशन है, उनका ही गाइडेंस है कि आपका स्वागत, आपका अरेंजमेंट, आपके टीचर्स का वेलकम फ्रॉम एसआरएम इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, we all are putting best our efforts to make it happen. So with these words, I would request Deputy Registrar sir, the inspiring energy and motivation behind this program to formally welcome. गुड आफ्टरनून बच्चों, आवाज नहीं आया, पकौड़ा खाया आपने? पकौड़ा खाया नहीं खाया? नो, थोड़ा सा लेट हो गया है, चलिए माफी चाहता हूँ सब लोग से। प्रोग्राम जो है एक घंटे लेट शुरू हुआ, चलिए नो प्रॉब्लम। टुडे इज वर्ल्ड टूरिज्म डे। बेटा बच्चों ये बताओ, हमारे वर्ल्ड में कितने कंट्रीज है, कोई बताएगा? फर्स्ट जो बताएगा उसको प्राइज मिलेगा। यस, 196। गुड, प्लीज कम। आप सोच रहे होंगे भाई इसका मतलब क्या है? मतलब यह है बच्चों, आउट ऑफ कम बस गुड बेटा आप आ जाओ, यू आर फ्रॉम विच स्कूल? सो हाउ मेनी कंट्रीज आर देयर? 196। थैंक यू वेरी मच, आई विल इनवाइट यू।
So, how many countries? Very good. Out of 196 countries, बच्चों, टूरिज्म के वजह से जो इकोनॉमी होता है ना, फॉर एग्जाम्पल इंडिया को ले लीजिए, वी एक्सपोर्ट सो मेनी थिंग्स बाई कार, राइस, हेव, सो मेनी थिंग्स वी एक्सपोर्ट. कुछ देश ऐसे हैं दुनिया में जो सिर्फ वन एंड ओनली दे डिपेंड ऑन ओनली टूरिज्म. आउट ऑफ 196, near about 90 countries, they survive only on tourism. उनका इकोनॉमी जो है टूरिज्म को ऊपर ही चलता है. मीन्स टूरिज्म मीन्स वॉट, जो टूर जाते हैं ना लोग विदेश से, यहां आते भाई, यहां से इंडिया से घूमने जाते हैं आप, राइट? सो tourism is playing a vital role in all 196 countries. India में जो सबसे बड़ा height में भी and the area, उसमें भी कौन सा हमारा यहां recently एक statue बना है? कौन सा स्टैच्यू है बताओ? है किसने बताया? पर वेरी गुड, बताओ आप भी आओ, कम कम कम, वेरी गुड भाई. आज तक सब लोग भाई यूएस की बात करते हैं, यूके की बात करते हैं, बड़े बड़े देश की. वी मस्ट से थैंक्स टू आवर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी जी. He is the one who had built. कौन है सरदार? You should be proud of. जिन्होंने इस देश को unite किया. That is why this statue is called Statue of Unity. Independence से पहले 1947. उससे पहले हमारे देश जो है कई हिस्सों में बटा हुआ है. द मैन, द रियल आयरन मैन ऑफ इंडिया श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने हमारे देश को जोड़ा. द मैन बिहाइंड टुडे, आज आप पीसफुली आप इस देश में रह रहे, ये उनकी वजह से है. चलिए, इफ आई टॉक अबाउट हिस्ट्री, भाई हमने भी वैसी जो भी किताब में लिखा है वही पढ़ा है, गांधी जी, नेहरू जी, ऐसे ऐसे लोग हैं. हमारे बच्चे मार्निंग हमारे रेस्पेक्टेड डीन मैनेजमेंट, उन्होंने बुलाया भाई आज एक बीबीए और एमबीए के बच्चे आ रहे हैं, आप भी आ जाओ. सो बिफोर दैट लेट मी फैसिलिटेट दिस बाय. Why I should talk about history? All the histories are not true. भाई उसमें कुछ सच है, उसमें some of them are fake. I am not afraid to tell this thing yet. The history is rewritten by our honorable Prime Minister Modi. That is the Statue of Unity. The real Iron Man of India is Sri Sardar Vallabhbhai Patel. भाई सबसे ऊंचा जो स्टैचू जो बनाया गया आज देश में, सबसे बड़ा, ये गर्व की बात है ना, है नहीं? लोग बात बोलते 3000 करोड़ में ये बनाया, 3000, अरे यार फील प्राउड, रोते रहोगे, डोंट क्राई फॉर एवरीथिंग, फील प्राउड. टुडे यू हैव अडानी अंबानी, लोग बात बोलते अरे प्राइवेट सब कुछ अडानी के लिए जा रहा है, सब कुछ अंबानी के लिए जा रहा है, फील प्राउड यार.
At least you have Ambani Adanis in this country. Feel proud. Today we have SRM. Feel proud. If our honorable chancellor is not present, today you are sitting in SRM. Because of whom? Because of our honorable chancellor and member of parliament. Yes, it is a private entity. We have given a job opportunity to 7,500 students this year itself. Don't expect everything government would do. No. Why I am telling? In this country, private industries, they are doing very well. Private industry ke bina desh nahi chal sakta hai. Are Adani Ambani to pehle bhi the. I mean, they were existing in Congress or whatsoever the government, I don't care. Today they are talking about Adani ka ye hai, Ambani ka. Are without Adani Ambani, where will you go? Sab kuch aap China ko de doge, US ko de doge, UK ko de. Why? It is not like Adani Ambani, they are eating everything, whatever the money they are earning, they are eating themselves. They are providing jobs. They are providing jobs to lakhs of students. If SRM is there, more than 10,000 people are working in SRM. More than 60,000 students are studying in SRM. Every year, the job opportunities provided by SRM is more than 20,000 to 25,000. In batch wise, the jobs are provided. Why I am mentioning this? There is a difference between Ashoka Hotel in Delhi. That is also called five-star hotel. We have Taj Mahal Singh. Everyone prefers to stay in Taj Mahal Singh rather than staying in Ashoka Hotel. Ashoka Hotel to bhai bada hai. When you compare to Taj Mahal Singh, Taj Mahal Singh is just a 3 acres or something like that. Ashoka Hotel, a bigger in size, area also. Why nobody is willing to stay there? Because of the quality. For namesake only, they are maintaining it. Why I am mentioning this? Give due respect to private entities as well. Tourism entirely depended on private sector. By आज के टाइम में फ्लाइट है, चलो कुछ बच्चे गए होंगे, कुछ नहीं गए होंगे जो बड़े हैं. Everyone they prepare to go by Vistara these days or Indigo. No one ready to go by Air India. Why? आप पानी मांगेंगे उसमें, जैसे एग्जाम्पल आए दिल्ली, आप जैसे घंटी बजाते हैं आप वो आए क्या चाहिए यार इंडिया में, आपको रेस्पॉन्स ऐसे मिलेगा. बताइए भाई, इफ यू आस्क विस्तारा सर मैं हेल्प यू सर, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन प्राइवेट एंड गवर्नमेंट. देन आप सोच रहे होंगे भाई अपर आर्चिस गवर्नमेंट की आप बुराई कर रहे हैं, गवर्नमेंट नो, वी हैव IITs, IIC, Baba Atomic Research Center, DRDO, ISRO, so many other things. Why I am mentioning this? Never ever feel some bad propaganda they spread. My dear children, go to Statue of Unity. You will come to know the marvelous, engineering marvelous. I have got a chance to visit because of our honorable chancellor sir. I went with him. I saw it was really a superb. Everyone should visit. Everyone should visit Ayodhya. Everyone should visit Statue of Unity. In a lifetime, you must visit Tanjore.
Brahmeshwara temple. Go and see. Engineering marvelous. Engineering. It's wonderful engineering. In India, we have so many things to showcase. But as I said, I am coming back to history. We have been misled. We have shown only some part, not all. Whether you manipulate or whatsoever, the truth will come out one day. So please try to go through the history. Tourism is developing in India very well. Connectivity, roads connectivity. See, any part of country, wherever you go, very well connected. Go to Dwarka, go to Somnath, go to Kashi Vishwanath. Now how it is developed by our Honorable Prime Minister. Beautifully developed. Everyone must visit. Why I am telling? By aap chote bachche, you must visit this year so that you will understand your culture. Once you visit these places, you will understand the culture of India. Go and see. So, without taking much time, a very good afternoon to all. It's my great pleasure to welcome you all to celebrate World Tourism Day 2021 organized by SRM Institute of Catering Technology and Management. My hearty welcome to chief guest of today's program, Sri Rishabh Tandon, Area Director, Human Resource, IHD, Crown Plaza, Great Noida. बच्चों, खूब सारे तालियों के साथ, please welcome our chief guest for today's program, Sri Rishabh Tandon. आपसे मिलने के लिए आए सर. भाई जब आप बड़े होके वाटर मैनेजमेंट कोर्स करेंगे साफ नौकरी देगा ठीक है. डायरेक्टर ऐसा क्या होता है ह्यूमन रिसोर्स, जो भी बच्चे हमारे यहाँ पढ़ाई करते हैं उनको रिक्रूटमेंट करके उनके होटल में नौकरी दे. सो इज हाईली क्वालिफाइड प्लेस्ड इन ए गुड होटल इंडस्ट्री. They are the one, they are the guardian of this country. They are saving the tourism of this country. आप हर होटल में जाइए, प्राइवेट होटल जो भी है, आपको भाई विद हैप्पीनेस दे इनवाइट यू, आइए बैठिए, राइट, दे टेक केयर ऑफ एवरीथिंग. सर इज प्लेइंग ह्यूमन रिसोर्स. सो ऑन बिहाफ ऑफ SRM सर, वी वेलकम यू. थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग. आई एक्सटेंड a warm welcome to Madam Chef Vijayalakshmi. भाई स्टार टीवी में आप लोगों ने देखा होगा प्रोग्राम मास्टर शेफ, कितने लोगों ने देखा बताइए मास्टर शेफ. तो मैडम को देखा आपने कोई? इफ एनीवन किसी ने देखा मैडम को? सर आपने देखा? प्लीज कम सर, आइए प्लीज कम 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 आइए. देखिए सामने देखा है, राइट, शी इज रिनोम्ड. बेटा
मास्टर शेफ में आई थिंक शी वेंट टू अप टू द लेवल ऑफ सेकंड हमारा फाइव टॉप फाइव से आपको पता है मास्टर शेफ क्या होता है कॉम्पिटिशन स्टार प्लस में जो प्रोग्राम हुआ था उसमें शी पार्टिसिपेटेड वेन टॉप फाइव इट्स वेरी डिफिकल्ट टू रीच टुडे योर गेस्ट ऑफ ऑनर इज मैडम शेफ विजय लक्ष्मी प्लीज पुट यू योर डॉट अप्लाज भाई अगर आप इन फ्यूचर नेक्स्ट टाइम इफ यू विजिट हियर मैडम आपके सामने खाना बनाना सिखाएंगे आपको सबको सिखाएंगे जो भी डिश आप बताएंगे ये तो वर्ल्ड टूरिज्म डे है कंपटीशन भी होता है उस कंपटीशन में जो भी आप बताएंगे आइटम मैडम बना के दिखाएंगे शी इज हाईली एक्सपीरियंस्ड शी इज एक्सपर्ट आप सोच रहे होंगे भाई आजकल पुराना है सब कुछ आज सिटिंग एट होम आजकल आपको होम डिलीवरी मिलता है फूड हाउ ए पर्सन लाइक मैडम विजयलक्ष्मी दे आर द वन वी हैव आवर ओन चेफ्स एसआरएफ दे आर वर्किंग अराउंड द क्लॉक सो वंस अगेन प्लीज पुट ए ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर आवर चीफ गेस्ट एंड गेस्ट ऑफ ऑनर नाउ Thank you, madam. Thank you very much for coming. Thank you very much for accepting our invitation. On behalf of SRM Institute of Catering and Technology, I welcome our team management, a renowned professor in the field of management. Highly qualified, very experienced professor sitting among you. बच्चों आप सब लोग lucky हैं to interact with all the dignitaries. I welcome our dean management for this World Tourism Day, and I welcome our dean campus life, Dr. Naveen Alawaz sir. आज आपको जो है हिंदी में जो बढ़िया बोलने वाले हैं साहब आपको हिंदी में अच्छे से स्पीच देंगे आपको ठीक है बेटा भाई हमारा तो टूटी फूटी हिंदी है राइट जो भी आता है हमने बोल दिया आपके साथ बट मेरे साहब आपको अच्छे से समझाएंगे टूरिज्म डे के बारे में सब कुछ बताएंगे आपको सो वी वेलकम यू सर प्लीज बी रेडी एंड प्रिपेयर्ड इन हिंदी सो दैट बच्चों को समझ में आ जाएगा So I'm sure बच्चों आपको बहुत अच्छा लगेगा साफ का स्पीच एंड भाई आज का प्रोग्राम आई saw a small notification in some teachers group just three four days ago World Tourism Day immediately I had forwarded that message to our respected vice principal of Hotel Management, Mr. Yatendra Ji, I said, please invite students from schools, nearby schools. I need at least 600. I am really surprised. Today we have got more than 600 children who are sitting here. Thank you very much for coming. Thank you all. I salute all the principals, owners, jo bhi yahan aaye hue hain. बहुत अच्छा लगा आपको मिलकर द क्रेडिट गोज टू वन एंड ओनली मिस्टर यतेंद्र जी एंड हिज टीम द एंटायर टीम प्लीज पुट यूज ऑफ अप्लॉज बच्चों आई वेलकम आवर वाइस प्रिंसिपल एंड हिज टीम एंटायर टीम ऑफ होटल मैनेजमेंट फॉर वर्किंग हार्ड
in such a short period. Very well organized. I am thankful to our entire team of water management for organizing such a wonderful event. I am pleased to welcome Dr. Arun Tyagi ji, Principal and Vice President of CPS. I am grateful to you, sir, for having attended this function. I welcome you. I am happy to welcome all the children, young children, and our very own students from SRM, HODs, all the HODs, event management team, and parents, if anyone is present here. I welcome you all to this World Tourism Day. Once again, I wish you all the success in your life, dear young children. Today we have provided this stage to you to showcase what all the things are going on around the world. While going to college, you must choose the course. Don't think that भाई पड़ोसी ने बोला अरे भाई तुम्हारे बच्चों को क्या खाना बनाने भेजोगे, तुम्हारे बच्चों को क्या ये बनाने लो. This is not about भाई खाना बनाने भेजना है या वो. No. Each work, whatever you do, honestly, if you do anything honestly, that is good. Whatever the work पे लोग बात बताते हैं, अरे ठीक है क्या है, इंजीनियरिंग के लिए भेजूंगा मेरे बच्चों को, मैं इंजीनियरिंग पढ़ाएगा, डॉक्टर पढ़ेगा. ऐसा नहीं है. होटल मैनेजमेंट इज वन ऑफ द बेस्ट इंडस्ट्री एंड टॉप इन जॉब प्रोवाइडिंग इंडस्ट्री, बेस्ट जॉब प्रोवाइडिंग इंडस्ट्री. आपने देखा होगा खाना आज भी सबको मिल रहा है ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक सिचुएशन. बिकॉज ऑफ होम, अरे कोई चेफ तो बना रहा है, समबडी इज मेकिंग फूड फॉर यू. फोन करते तो आ जाता आपके घर, हु इज मेकिंग चेफ. डोंट लिसन टू यूर समबडी, सम ऑफ देम दे मिसगाइड यू, डोंट लिसन टू देम. यू मस्ट चूज दिस कोर्स. Those who are interested, जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है, इसमें कई सारा कोर्सेस है, इसमें हाउसकीपिंग है, फ्रंट ऑफिस है, बहुत अच्छा कोर्स है बेटा. भाई दिस इज द ओनली कोर्स यू कैन वर्क अक्रॉस द ग्लोब. अगर आपने वर्ड मैनेजमेंट कर लिया है, अक्रॉस द ग्लोब आप काम कर सकते. यू गेट, यू कैन वर्क इन ए फ्लाइट, होटल, स्टार होटल, स्टार होटल, हॉस्पिटल, हेल्थ केयर ऑफिस, कॉर्पोरेट ऑफिस, एवरीवेयर यू कैन वर्क. ओके, आई एम नॉट इंटरेस्टेड टू वर्क, यू कैन बी एंटरप्रेन्योर, यू कैन हैव योर ओन रेस्टोरेंट, यू कैन सेटअप योर ओन कंपनी. सो विदाउट टेकिंग मच टाइम, आई थैंक Dr. Yatender ji for giving me this opportunity. I once again welcome you all. Thank you very much for giving this opportunity. Thank you all. Thank you, sir, for such a sincere and warm welcome address. And jaisa ki sir ne kaha ki bahut kuch hai Bharat mein, so dekho hamara desh, aur main ummeed karti hu ki we all will get blessed with more and more holidays actually for the students. Their parents will be getting holidays, and we parents will definitely be getting holidays to take our children on a tour of India. Thank you so much, sir, and welcome to you all once again. Before we move ahead, बच्चों से एक बारी मेरा फिर से एक अनुरोध है, एक रिक्वेस्ट है
कि बहुत अच्छे हैं आप, बहुत अच्छे बर्ताव का प्रदर्शन भी कर रहे हैं, बट अगर आप यहाँ हैं और कुछ जाने माने लोग आपसे बड़े, आपके सीनियर लर्नेड प्रबुद्ध व्यक्ति स्टेज पे हैं, तो वो कुछ कह रहे हैं, तो शायद वो जीवन में आपके लिए कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोड़ पे जरूर काम आएगा। आज आप छोटे हैं, अभी शायद उन बातों का महत्व आपको समझ नहीं आ रहा है, बट इन योर फ्यूचर लाइफ यू डेफिनेटली विल लर्न समथिंग, सो प्लीज पे अटेंशन, ध्यान से सुनिए। मूविंग अहेड, जैसा कि डिप्टी रजिस्ट्रार सर ने कहा कि हमारे जो नए वक्ता आने, अगले वक्ता आने वाले हैं, वो हिंदी में आपसे बात करेंगे, तो इससे पहले कि वो हिंदी में आपसे बात करें, मैं थोड़ी सी लिबर्टी लेना चाहूंगी कि उनके बारे में आपको अंग्रेजी में बताऊं, एंड शायद आपको भी वो चीज समझ आएगी, क्योंकि कभी कभी कुछ चीजें हम तुरंत इमीडिएट कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। एनीवे, सो व्हेन योर चेयर डिमांड्स यू टू बी स्ट्रांग बट नॉट रूड, काइंड बट नॉट वीक, बोल्ड बट नॉट अ बुली, हम्बल बट नॉट टिमिड, प्राउड but not arrogant, have humor but without folly, and that is Professor Naveen Ahlawat, the Dean Campus Life, SRMISC, Delhi NCR Campus. इन्हीं शब्दों के साथ आप देख सकते हैं सर ने अपना स्थान ले लिया है, so over to you sir. हिंदी मन की भाषा है, है? English तो सिर्फ पढ़ने के लिए पढ़ रहे हो ना? क्यों? इसलिए कि आगे जाके कुछ करना है, लेकिन हिंदी से भी बहुत कुछ कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। मंच पर आसीन हमारे आदरणीय डिप्टी रजिस्ट्रार सर, डीन ऑफ मैनेजमेंट प्रोफेसर एनएन मिश्रा जी, होटल मैनेजमेंट के प्रिंसिपल साहब यतेंद्र जी, और हमारे चीफ गेस्ट श्री ऋषभ टंडन जी, गेस्ट ऑफ ऑनर विजय लक्ष्मी जी, मैं आपकी उपस्थिति का अभिनंदन करता हूं और अभिवादन करता हूं। मैडम गरिमा, थैंक यू फॉर मुझे बुलाने के लिए और इन बच्चों से बात करने के लिए। और बात जब होती है और हिंदी में होती है और सैर सपाटे के लिए होती है तो कैसी होगी? शानदार, जानदार। अच्छा बताओ, कितने लोग घूमने पसंद करते हैं? सब? वाह, तुम नहीं करते? मैं जानना चाहता हूं कि कौन नहीं करता। और घूमना, यंग स्टूडेंट के साथ बात करना मेरा भी हमेशा अच्छा अनुभव रहा है। आपको अगर मैं ताजमहल गूगल पे दिखाऊं तो आपको पसंद आएगा या जाके देखना चाहोगे? यानी इंटरनेट और टेक्नोलॉजी भी इस क्यूरियोसिटी को खत्म नहीं कर पाया। आपकी क्लासें ऑफलाइन से ऑनलाइन हो गई और 2 साल काम चल गया, लेकिन अगर मैं ताजमहल इंटरनेट पे दिखाऊंगा या स्टैच्यू ऑफ यूनिटी इंटरनेट पे दिखाऊंगा तो आपकी क्यूरियोसिटी कम होगी? ज्यादा, ज्यादा होगी ना। तो टेक्नोलॉजी भी इसे नहीं रोक पाई। रीजन क्या है कि हम इसे एक्सप्लोर करना होता है और हमें अच्छा लगता है। अगर सैर करने कोई नहीं निकलता तो क्या इंडिया का पता चल जाता? तो पहला जो गूगल हुआ है या पहला जो सर्च इंजन हुआ है वो कौन हुआ है? त्यागी जी, मैं आपका भी स्वागत करता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद आप यहां पधारे। तो त्यागी जी के लिए बहुत जोरदार तालियों से स्वागत कर रहे हैं, त्यागी जी हमारे बीच में मौजूद हैं। आज वर्ल्ड टूरिज्म डे है और अगर इंडस्ट्री में सबसे बड़ी जो इंडस्ट्री है तो वो टूरिज्म इंडस्ट्री है, और ये रुकेगी नहीं, ये आगे बढ़ेगी। अगर बारिश ना हो तो किसान की फसल पे असर पड़ सकता है। अगर दुनिया मंदी के दौर से गुजर रही है तो व्यापारी को नुकसान हो सकता है, लेकिन टूरिज्म को नुकसान नहीं हो सकता। और जैसा हमारे डिप्टी रजिस्ट्रार साहब ने बताया कि भारत में संभावनाएं बहुत हैं। अगर हम
सिर्फ छोटी छोटी सी चीजें करें, और भारत सरकार इसके लिए जबरदस्त काम कर रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर बना रही है, रोड कनेक्टिविटी दे रही है, एयरपोर्ट दे रही है। मानते हो कि नहीं मानते हो, आपके घर के आसपास सड़कें बनी या नहीं बनी? आप आसानी से कम्यूट कर रहे हो, गाजियाबाद से यहां आने में कितना टाइम लगा, पहले से कम या ज्यादा? कम। तो कनेक्टिविटी बढ़ रही है। इंडिया की अगर प्रोग्रेस की बात करूं तो पिछले 2 साल कोरोना को छोड़ दिया जाए तो उससे पहले इंडिया ने टूरिज्म इंडस्ट्री में काफी प्रोग्रेस की है। 2013-14 में जहां 70-75 लाख फॉरेन टूरिस्ट इंडिया में आया करते थे, वहां 2019 में बढ़ के हो गए 1,10,00,000, ए इंक्रीज ऑफ अराउंड 45%। सिमिलरली अगर मैं रिवेन्यू की बात करूं, क्योंकि हर चीज पैसे से है, जैसे सर ने कहा कि 90 कंट्रीज इस दुनिया में ऐसे हैं जो सिर्फ टूरिज्म पे पल रहे हैं, तो कहां से पैसा आ रहा है? टूरिज्म से पैसा आ रहा है। तो इंडिया ने 2013-14 में जहां रिवेन्यू 13 US बिलियन डॉलर आया करते थे, वो 2019 में हो गए 29 बिलियन US डॉलर, इंक्रीज ऑफ अगेन अराउंड 50%। और जो होटल्स हैं, अप्रूव्ड होटल्स इंडिया में बढ़े हैं 50%। मैं टंडन साहब से पूछूंगा, शायद मैं सही कह रहा हूं, ये सरकारी आंकड़े हैं जो मैं कह रहा हूं कि 50% बढ़े। और एक चीज मैं और बता दूं आपसे कि जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो इंडिया की रेटिंग देता है, वो रेटिंग जो 2013-14 में 65 थी, आज बढ़ के हो गई 34। तो ये है नहीं गर्व की बात? फिर भी आप शांत बैठे हो। तो ये तुम्हारे क्लास की थोड़ी रैंक है, ये रैंक कब बढ़ती है? किसी भी कंट्री की रैंक या आपकी रैंक कब बढ़ती है? जब बढ़ती है, जब आपकी रेपुटेशन बढ़ रही होती है। जब तक आपकी रेपुटेशन नहीं बढ़ेगी, जब तक दूसरे देश के लोग आप पे भरोसा नहीं करेंगे, तो आपकी रैंक नहीं बढ़ेगी। और आज इस ऑडिटोरियम से मैं आपसे कह रहा हूं कि जरूर साल में जरूर एक ना एक किसी जगह हिंदुस्तान में जरूर जाएं, हिंदुस्तान में जाएं, वहां अगर मुश्किलें भी होंगी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आप जाएं जरूर, अपनी कंट्री को आगे बढ़ाने के लिए इसकी बहुत जरूरत है। आप यही आसपास छोटा हरिद्वार देखो, 10 साल पहले क्या था, 4 लोगों ने नहाना शुरू किया, एक चाय की दुकान लगनी शुरू हो गई, 10 ने नहाना शुरू किया तो एक पकौड़े की दुकान लगनी शुरू हो गई, और आज वो एक डेस्टिनेशन की तरह सामने आ गया। तो जब हम जाएंगे तो हर जगह से लोग आना शुरू होंगे वहां पे, हमें जाना है। और आज की डेट में आप देखो ट्रेन में भी ऑप्शन है, आप जितना पैसा खर्च करके जाना चाहो जा सकते हो, होटल्स में भी ऑप्शन है, जरूरी नहीं है कि आप महंगे होटल में रहें, अगर आप रहना चाहते हो तो वहां भी रह सकते हो। तो आप हिंदुस्तान में जरूर साल में एक बार अपने मम्मी पापा से कह के वहां जाओगे, जाओगे नहीं जाओगे? अगले साल हमारे देश की आजादी के हो रहे हैं 75 साल, कितने साल हो रहे हैं? ऐसे ही हो गए थे क्या हम आजाद? हमारे महापुरुषों ने बहुत सारे बलिदान दिए थे तब हम जाके आजाद हुए थे। अब उसके नाम को आपको आगे बढ़ाना है, हमारी कंट्री के छोटे छोटे जगहों पे जाके उन्हें आबाद करना है। हम जाएंगे तो वहां लोग अपने आप आने शुरू हो जाएंगे, मुश्किलें हर जगह मिलेंगी आपको, आप जाओगे तो आपको मुश्किल मिलेगी, हो सकता है किसी छोटी जगह आप गए वहां होटल ना मिले, रेस्टोरेंट ना मिले, लेकिन आप जाओ, उसी से अपने देश का नाम होगा। और उससे क्या होगा कि हमारे यूथ यानी आप लोग इस कंट्री से भावनात्मक तरीके से जुड़ जाओगे। अब यहां एसआरएम आप आए, कैसा लगा आपको? अच्छा लगा, याद रहेगा? कितने लोगों ने सेल्फियां खींची हैं?
आज शाम को सबके व्हाट्सएप पे यहाँ का स्टेटस लग जाना चाहिए। इसी तरह जब आप जाओगे जब आप बद्रीनाथ जाओगे तो वहां का लगा देना, अभी तक जहां भी जाते होंगे वहां का फोटो लगाते होंगे ना आप। तो ये काम आज भी आपको करना है। कुछ टूरिज्म अलग अलग तरह के होते हैं और भारत सरकार तो इसमें बहुत काम कर रही है। हमारे प्राइम मिनिस्टर इसमें सबसे आगे हैं। उन्होंने सबसे पहले क्या किया, फॉरेन डेलीगेट्स को डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से बुलाना शुरू कर दिया। गुजरात जहां बहुत कम लोग आते थे और द्वारिका एक दो जगह जाते थे, वहां अब लोग साबरमती जाने लगे, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जाने लगे। हैदराबाद में उन्होंने डिप्लोमेटिक समिट रखनी शुरू कर दी। बनारस में उन्होंने अभी जापान के प्राइम मिनिस्टर को बुला लिया। तो इन जगहों पे जाने से जब दूसरे देश से लोग आते हैं तो उससे क्या है, अपनी कंट्री को की वैल्यू बढ़ती है, उसी से हमारी रैंकिंग सुधर के सामने आई है। तो जैसे प्रयास देश की सरकार कर रही है, वैसे ही मैं इस युवाओं से प्रयास की उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी उसी तरह का प्रयास करेंगे। आप भी छोटी छोटी चीजें करो। आप लोग कहीं भी घूमने जाते हो उसकी यादें आपके साथ रह जाती कि नहीं? आप में से कोई, आप बेटा कहां गए थे अभी लास्ट घूमने, कहीं गए थे कहां? हरिद्वार गए थे, क्या है वहां? वहां पे गंगा जी है, ये हरिद्वार गए थे। इन्होंने आते ही सबसे पहले अपने दोस्तों को बताया होगा, बताया था ना कि मजा आया। उसके बाद कितने दोस्त गए तुम्हारे, उसके बाद लोग जाना शुरू हो जाते हैं। जैसे आप जाके बताते हैं उसके बाद लोग वहां जाना शुरू हो जाते हैं। अब इनके नहीं गए इसका मतलब ये सबसे पीछे रह गए होंगे, यानी तुम पीछे रह गए। तो हमें अपनी कंट्री को आगे बढ़ाना है और मुश्किलों से ज्यादा डरने की जरूरत नहीं है। हमारे कंट्री में हो सकता है छोटी छोटी मुश्किलें हैं, अभी रोड कनेक्टिविटी से, एयर कनेक्टिविटी से वो चीजें सुधर रही हैं, लेकिन धीरे धीरे वो सब ठीक हो जाएंगे और टूरिज्म इंडस्ट्री हिंदुस्तान में काफी आगे स्कोप है। थोड़ा सुस्ती आ रही है तो मैं आपको कुछ कहानी सुना दे रहा हूं। एक बात सुनो, एक शेर आपने सुना रहा हूं, वो लाइनें आपने सुनी नहीं होंगी, ये पक्का है। रहनुमाओं की अदाओं पर फिदा है दुनिया, रहनुमाओं की अदाओं पर फिदा है दुनिया, इस बहकती हुई दुनिया को संभालो यारो। ये सुना है? नहीं सुना ना, नहीं सुना ना हमने, लेकिन ये लाइन जरूर सुनी होगी। कैसे आकाश में सुराख किया जा सकता है, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। तो आपको हिम्मत की जरूरत है, आप आगे बढ़ो, देश आगे बढ़ेगा, टूरिज्म इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी और जमीन से जोड़े रखेगी। आप देश की भावनाओं से तभी जुड़ोगे जब आप मिट्टी से जुड़े हुए देखोगे अपने आप को। और कोई भी पेड़ कितना भी बड़ा हो जाए, अगर उसकी जड़ें नहीं रही तो वो कभी आगे नहीं बढ़ा। मुश्किलों से लड़ने वाला युवा है, और युवा हिंदुस्तानी नया भारत है जो मुश्किलों से लड़ता है, घबराता नहीं और जीतना जानता है। जानते हो नहीं जानते हो? और भारत सरकार एक और काम मैं आपको बता दे रहा हूं, जो कि इंटरनली बच्चों को अभी तक नहीं पता लगता। टूरिज्म को बढ़ाने के लिए भारत सरकार वैक्सीनेशन को भी प्लांड वे में कर रही है। सबसे पहले 100% वैक्सीनेटेड कौन सा स्टेट हुआ? गोवा। क्यों? आप सरकार की प्लानिंग को धीरे धीरे समझते हो, ऐसे नहीं है। गवर्नमेंट हर जगह, टूरिज्म इस गवर्नमेंट की सबसे बड़ी प्लानिंग में से एक है और उसी का है इतना रैंकिंग। रैंकिंग का भी मैंने आपको बताया, वो इसीलिए आगे बढ़ रही है। और जैसे कि प्रयास हो रहे हैं, आज वर्ल्ड टूरिज्म डे पे मुझे बड़ा गर्व हो रहा है कि भारत सरकार और भारत का युवा इस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए लगा हुआ है। और जैसे आप अपना ना, जैसे आप कहीं बाहर निकलते हैं तो आप अपनी दुनिया छोटे से बड़ी कर लेते हैं। जैसे ये हरिद्वार गया तो इसकी दुनिया में गंगा जी आ गई, अगर ये बद्रीनाथ गया होता तो भोलेनाथ भी आ जाते इसकी दुनिया में। तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते चले जाओगे, ऐसे ऐसे दुनिया बड़ी होती चली जाएगी।
आपके लिए। जैसे जैसे आप सीनरी बदलोगे वैसे वैसे आपका आकाश भी बदल जाएगा। फासला नजरों का धोखा हो सकता है, फासला नजरों का धोखा हो सकता है, चांद चमके तो जरा हाथ बढ़ाकर देखो। नजर बदलोगे तो नजारे बदल जाएंगे, कश्तियां बदलने से कुछ नहीं होगा, दिशा बदलोगे तो किनारे बदल जाएंगे। और आपको वर्ल्ड टूरिज्म डे पर बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद। जैसा कि सर ने कहा कि एक पत्थर को तबीयत से उछालो यारो, आप युवा भारत हैं, आने वाला भारत हैं, कल का भारत हैं। तो अगर एक पत्थर को तबीयत से उछालो, अगर आप उसको इसके गुण मतलब को समझेंगे, अगर आपने कोई भी काम तबीयत से किया तो डेफिनेटली आप आसमान में सुराख कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से पत्थर आसमान तक नहीं उछाल सकते। थैंक यू सो मच सर। वेल, जैसे हम बात कर रहे थे कि हमारे बीच एक बहुत ही खास मेहमान डॉक्टर अरुण त्यागी जी, जो किसी कार्यवश थोड़ा देर से आए, अब हम उनका स्वागत करना चाहते हैं हमारे स्पेशल गेस्ट का। डॉक्टर अरुण त्यागी जी प्रिंसिपल सीपीएस इंटरनेशनल मोदीनगर, टेक्निकल एडवाइजर खो खो संघ एंड प्रेसिडेंट खेल पुरुषोत्तम समिति उत्तर प्रदेश। आई रिक्वेस्ट द मेंबर्स फ्रॉम टीम इवेंट मैनेजमेंट टू गाइड डॉक्टर त्यागी टू द स्टेज एंड आई रिक्वेस्ट आवर इंटरनल डिग्निटरीज टू प्लीज गिव अ फ्लावरी वेलकम। SRMNCR family felicitating Dr. Arun Tyagi ji. बच्चों तालियां तो बजनी चाहिए, किसी का सम्मान करते हैं। बातें सुनी और उन हिंदी में उन बातों के दौरान आपने भारत का एक छोटा भ्रमण भी किया और आपसे एक अनुरोध भी किया गया कि आप अपना एक अपनी तरफ से एक एफर्ट डालेंगे। आप आए थे आज SRM इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के दिल्ली NCR कैंपस में, बच्चों ने बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स में पार्ट लिया, मैंने खुद ने देखा, मैंने बच्चों से बात भी करी। एक बच्चे ने सैलड, एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्रिएटिविटी, मैं खुद नहीं कर सकती, मैंने बच्चे से पूछा कि आपको स्कूल में सिखाया गया है तो। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, लड़की नहीं थी, लड़का था। तो यूजुअली वी यूज टू हैव दिस वेरी थॉट कि कुकिंग, क्रिएटिविटी, ऑल दीज आर द ट्रेट्स ऑफ गर्ल्स, नो, दोज वर द टू बॉयज एंड सो ब्यूटिफुली दे हैव जस्ट क्रिएटेड आई थिंक सम बर्ड विद टोमेटोज और एक ने रोज फ्लावर विथ टोमेटोज। तो ये जो मैं ये बात कहना चाह रही हूँ इसलिए कि आपका एफर्ट ये है, सर ने बोला नवीन लहरावत सर ने कि आप सेल्फीज क्लिक करते हैं और मोस्टली वी यूज टू पोस्ट इट ऑन आवर व्हाट्सएप स्टेटस और इंस्टा स्टोरीज एंड ऑल। तो आज जब आप घर जाएंगे या आज दिन में ही आपकी सेल्फीज उम्मीद करेंगे आपके टीचर्स के थ्रू, हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन आएगी और हो सकता है बहुत बच्चों के टीचर उनके स्टोरीज एंड स्टेटस हमारे साथ भी शेयर हो जाएं, जिसमें SRM इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी और उसका वर्ल्ड टूरिज्म डे का ये इवेंट आज आप वायरल करेंगे थ्रू योर सेल्फीज एंड थ्रू योर इंस्टाग्राम स्टोरीज। थैंक यू बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज Dean Management Studies, Professor N.M. Mishra. Sir is a courageous, positive and a skillful leader, always infusing the fuel of success and belief in his team through stress management and always seizing the opportunities for changing things for better. He is having the ability to direct individual accomplishments towards organizational objectives and empowering his team members to accomplish their personal goals as well. With these words, I feel privileged to invite Dean Management Studies for his special address.
आपसे उम्मीद है शायद आपकी भाषा में हिंदी में बात करेंगे, तो तालियां तो इनके लिए तो और जोर से बजनी चाहिए। वेरी गुड मॉर्निंग टू गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। कैन यू हियर मी दैट साइड? डिस्टिंग्विश्ड चीफ गेस्ट, ओके नाउ इट्स ऑल राइट। डिस्टिंग्विश्ड चीफ गेस्ट ऑफ द डे मिस्टर ऋषभ टंडन, हु इज द डायरेक्टर ह्यूमन रिसोर्स। जैसा कि डिप्टी रजिस्ट्रार साहब ने बताया, लोगों की नौकरियां देना उनका काम है, मानव हित का काम करते हैं। मैं उनका स्वागत उन्होंने किया है, मैं भी स्वागत करता हूं। लोगों को मानव हित में काम करें, करते रहें, मानव सेवा करें, मैं उनको शुभकामना भी देता हूं ये सारे उनकी कामना से। खाना किसे ना अच्छा लगता, चारवाक का सिद्धांत है वेदांत के अंदर, जो नव वेदांत में नवमा वेदांत का सिद्धांत है, जिसे चारवाक का सिद्धांत कहते हैं, उसके अंदर खाना जो हम भोजन करते हैं उसके बारे में चारवाक कहते हैं, जावत जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबे, जब तक जिए सुख से जिए, ऋण भी ऋण ले करके, पैसे ले ले करके भी अच्छा खाना खाना चाहिए। हम अच्छा खाना खाना और अच्छा खाना देखना, अच्छा जीवन देखना सभीों का एक सौभाग्य ही नहीं एक उद्देश्य होता है। कौन ऐसा जीव है इस धरती पर जो सम्मान की अपेक्षा ना करता, एक चींटी भी सम्मान की अपेक्षा करता है, मानव भी सम्मान की अपेक्षा करता है, बंदर भी सम्मान की अपेक्षा करता है। और सम्मान कैसे मिलता है? भोजन के माध्यम से। और भोजन कहाँ से आता है? सुखमय भोजन देने की जो प्रक्रिया जिस वैल्यू ऑफ जीवन मूल्य के माध्यम से हमें दे रहे हैं, ऐसा गौरवशाली व्यक्तित्व हमारे बीच उपस्थित हैं, विजय लक्ष्मी, नाम भी विजय और लक्ष्मी दोनों है, लक्ष्मी में विजय जुड़ा हुआ है, ऐसे व्यक्तित्व को एसआरएम के प्रांगण में मैं देख करके स्टार टीवी में देखता था, आज मैं साक्षात दर्शन कर रहा हूँ, सौभाग्यशाली हूँ, हम सभी सौभाग्यशाली हैं। बच्चों, एक अपने आप में एक ऐसा व्यक्तित्व जो खुद एक बहुत बड़ा केस है, जीवन केस है बिजनेस का। आने वाले समय में मैं खुद उस केस को पढ़ाऊंगा प्रबंधन शास्त्र में। ऐसा व्यक्तित्व हमारे बीच है डॉक्टर संजय विश्वनाथ जी, पद की अपेक्षा के लिए नहीं, अपने नाम ऐसा है डॉक्टर संजय विश्वनाथन, पद कभी मत देखिए कि उनका पद क्या है, उनका केवल नाम को देखिए। ऐसे व्यक्तित्व हमारे बीच में है, जब इनके इतिहास और वर्तमान और भविष्य को देखेंगे तो आप सोचेंगे कि शायद हम भी इस रास्ते पर चलकर आगे बढ़ सकते हैं। महानुभाव, आप यहाँ हमारे बच्चों के बीच उपस्थित हैं एसआरएम के प्रांगण में, और आपने इतना सुंदर बात कही, मुझे सारगर्भित कर दिया, धन्यवाद। डॉक्टर नवीन जी ऐसे व्यक्तित्व जो हमेशा उत्साहवर्धन करते हैं, हम सबों का उत्साहवर्धन अभी किया, सौभाग्यशाली हैं। और सबसे ज्यादा मैं सौभाग्यशाली ऐसे महसूस कर रहा हूं कि आने वाला युवा पीढ़ी, आने वाला बच्चा जो हमें नेतृत्व करेगा, हम 50 के ऊपर हो चुके हैं, जितना करना था तो कर दिया, आपको हमें आगे बढ़ाना, राष्ट्र का आगे निर्माण करने में योगदान देना है। आपको देख करके मैं बहुत ही आशान्वित ही नहीं बहुत सुखद अनुभव कर रहा हूँ कि आने वाले समय भारत का ही नहीं पूरा विश्व का सुखमय होगा। इसी परिकल्पना के साथ मैं इस कार्यक्रम के आयोजन करने के लिए और पूर्ण सहयोग देने के लिए हमारे परम मित्र और कई लोग कितने वर्षों से परम मित्र रहे हैं अरुण जी, उनका भी स्वागत करता हूँ। मित्रों, स्वागत करना मेरा स्वागत तो हो चुका था, फिर ये डॉक्टर मिश्रा ने स्वागत क्यों किया? जब भावना ऊपर तक आ जाती है इस प्रांगण में तो स्वागत ही करना पड़ता है, बार बार स्वागत करना पड़ता है। जब भी मिलते हैं तो दिल से स्वागत करते हैं, मन से, मन और दिल दो चीजें हैं।
जब आप किसी व्यक्ति को दिल से स्वागत करने लगेंगे तो आपको एक जीव जीव के प्रति सम्मान देने की इच्छा होने लगेगी, हम किसे सम्मान दें, और ऐसा अनुभव करने लगे। इसी दौर में मैं आज जीवन मूल्य की कुछ शिक्षा देना चाहता हूँ, क्योंकि लोग समझते हैं कि ये प्रोफेसर क्या होता है, बच्चे हैं प्रोफेसर क्या होता है। आपने जीवन में शिक्षक को देखा होगा, अब आपने जीवन में माता पिता को देखा होगा, ये आचार्य जिसे प्रोफेसर कहते हैं वो कैसे क्या करते हैं, जीवन में वे किताब की चीजें नहीं पढ़ाते, इसलिए ये प्रोफेसर कहे जाते हैं। जीवन मूल्यों को अपने अनुभव से और शोध के द्वारा पढ़ाते हैं, इसलिए प्रोफेसर कहा जाता है। इसलिए मैं आज एक प्रोफेसर के नाते SRM के प्रांगण से हम कैसे अपने शोध के माध्यम से बच्चों को जीवन मूल्यों की शिक्षा देते हैं वो एक बताता हूँ, एक अनुभव बताता हूँ बच्चों। मैं एक क्लास में MBA के क्लास में बच्चे को पढ़ा रहा था। बच्चे को पढ़ाने के क्रम में मैंने कुछ उनको एक शोध का विषय दिया, एक प्रोजेक्ट दिया। एक बच्चे को सभी को अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट दिए, बड़े आनंदित थे, खुश थे। एक बच्चा था उस क्लास में, बच्चा तो नहीं अभी एक बहुत बड़े संस्थान का बहुत बड़ी एक Fortune 50 कंपनी का CEO है वर्तमान में, मिस्टर चौधरी नाम है, SAP से जुड़ा हुआ कंपनी SAP है, उसका मैनेजिंग डायरेक्टर भी रहा है। उसे मैं एक प्रोजेक्ट दिया, उस प्रोजेक्ट में हमने एक डब्बी में थोड़ा सैंड, इसको बालू कहते हैं, वो डाल दिया और एक छोटी सी चींटी डाल दी, और वह चींटी को डाल करके उसके हाथ में दे दिया, कहा यही तुम्हारा प्रोजेक्ट है। अब सोचो जब वो लेकर बाहर निकला होगा वो बच्चा, जरा सोचो बच्चे, वो आदमी MBA कर रहा था, आज की बात नहीं है, 10-15 साल पहले की बात होगी, तभी तो आज इतना बड़ा पद पर पहुंचा। उसे सभी बच्चे हंसने लगे, ये क्या कर दिया, एक डब्बी में प्रोफेसर ने बालू डाल दी और एक चींटी छोटा सा उसमें डाल करके और हाथ में दे दिया, कहा यह तुम्हारा प्रोजेक्ट। सोचना बच्चे, बड़ा दुखी हुआ हुआ घर गया, घर में भी लोग उस पर हंसे, ये मिश्रा तुम्हें तो बेवकूफ बनाया है, क्या कर दिया तुमने, हमें लगता है तुम्हें सब खराब करने वाला ये प्रोजेक्ट के माध्यम से। उस व्यक्ति ने उस आदमी ने बड़ा ध्यान से सुना, सोचा, सोचो जरा उसने क्या किया, सोचना है। उसने पहले उस चींटी के बारे में सोचा, उस डब्बे में बंद उस चींटी के बारे में सोचा। अब उसने क्या किया, जब वो आया बाद में तब उसने क्या बताया वो मैं बता रहा हूं। उसने गूगल के माध्यम से विकिपीडिया के पर जाकर के उस चींटी के बारे में अध्ययन किया, स्टडी करी, चींटी क्या है, चींटी क्या खाता है, चींटी का जीवन शैली कैसा है, चींटी कैसे रहता है, ये सारा कुछ उसने स्टडी करी, उसकी पूरी प्रोजेक्ट बन गई। मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से सुनना, अब वो पूरी प्लानिंग कर डाली उसने। जीवन में मैनेजमेंट यही है, पहले प्लानिंग करना। उसने बताया, साहब जो आपने पढ़ाया था कि प्लानिंग करना, मैंने पहले विकिपीडिया से शोध करके उस चींटी के बारे में सारा कुछ ये डॉक्यूमेंट में प्लानिंग किया। ये डॉक्यूमेंट है आपके लिए, चींटी के बारे में मैं भी नहीं जानता था, मेरे बच्चे झूठ नहीं बोलता, मैंने कहा कि ये डॉक्यूमेंट से चींटी की सारी जानकारी मिल गई। हाँ, फिर उसको कैसे उस चींटी की रक्षा करनी है, कैसे उसको सही ढंग से देखभाल करनी है, सोचो मेरे बच्चों कितना मेहनत करना पड़ा होगा उस मनुष्य को जिसने उस चींटी के बारे में प्लानिंग करके और फिर उसकी रखरखाव का ध्यान देना, उसको मोटा करना, उसकी सभी व्यवस्था को ध्यान रखना, उसमें से गोल बना करके उसको आने जाने का रास्ता बनाना, फिर वापस वहां तक पहुंचे ये ख्याल रखना, ये सारी चीज उसने करी। इसको कहते हैं प्लान डू। और अंत में उसने चींटी को इस तरह से नियंत्रित किया कि चींटी बाद में उसको देख करके कोई जीव ने सम्मान पाया, नियंत्रित हो गया। उसको कहते हैं कंट्रोल। मैनेजमेंट में चाहे वो होटल मैनेजमेंट हो या ऑपरेशंस मैनेजमेंट हो या हॉस्पिटल मैनेजमेंट हो, स्कूल मैनेजमेंट हो, चाहे अपने घर का मैनेजमेंट हो या जो आप पढ़ाई करते हैं उसका भी मैनेजमेंट हो, उसके अंदर तीन ही पक्ष पर ध्यान रखने की जरूरत है मेरे बच्चों। प्लान डू एंड कंट्रोल बोलते हैं PDC। भगवान बुद्ध ने कहा था जीवन तीन जगह गुजरते हैं,
अधिकतर समय बर्थ एग्जिस्टेंस और डेथ, जीवन जन्म होता है, एग्जिस्टेंस उसका जीवन चलता है और डेथ मतलब मृत्यु हो जाती है, BED। हमारा जीवन भी पूरा, अपने जीवन का पूरा अधिकतर समय हम BED माने बेड पर ही बिताते हैं, बेड पे बिताते हैं ना, तो बेड से उठना पड़ेगा, जागना पड़ेगा, बेड को छोड़ना पड़ेगा, PBC में लगना पड़ेगा। और जैसे ही आप PBC में लगेंगे प्लान डू और कंट्रोल में, तो आने वाले समय उस चीटी का रख रखाव करने वाले व्यक्ति को जब मैं क्लास में खड़ा करके उसके अनुभव को सुनवाया तो सारे छात्र खड़े होकर ताली बजा रहे थे और कह रहे थे कि आने वाला भारत का भविष्य ऐसा ही व्यक्ति होगा। ये सोच है जीवन मूल्य का। अब जब हम इन जीवन मूल्यों पर उस बच्चे से चर्चा कर रहा था, तो उस दौरान हमने उससे पूछा कि इस पूरे प्रोजेक्ट में आपको क्या शिक्षा मिली, ध्यान से देना बे बच्चों। उसने बताया मुझे 7 चीजें सीखने को मिला, जीवन मूल्य कैसे बनाना, और उसी के 7 पॉइंट को मैं अभी बता करके अपने शब्द को विराम इसलिए दूंगा क्योंकि समय बहुत है, हमारे बीच चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर बैठे हैं, हमारी भी जिज्ञासा हो रही है कि क्या बताएंगे, हम भी थोड़ा सीख लेंगे। ये जो 7 मूल्य बताए हो मैं आपको बता रहा हूं मेरे बच्चों, जाने के बाद इन 7 मूल्यों पर गहन अध्ययन करना, यूनिक, यू हैव टू बी यूनिक। पहला उसने बताया, उस बच्चे ने बताया, वही बता रहा हूं मैं, अपना कोई अनुभव ना बता रहा। उसने बोला कि यूनिक होना चाहिए, हमें लोगों से अलग होना चाहिए। हमारे बीच डॉक्टर विश्वनाथन बैठे हैं, यूनिक। उन्होंने क्या बताया, अभी ध्यान से सुना होगा आपने, आपने बताया कि हम एक ही रास्ते पर क्यों चले। SRMIST के दिल्ली विश्वविद्यालय जो क्वालिटी एजुकेशन में विश्वास करता है, 7,000 से ज्यादा बच्चों को प्लेस कर चुका है, 5,000 बच्चे हमारे यहाँ पढ़ रहे हैं, 28 एकड़ का बड़ा कैंपस है, हम क्यों केवल एक ही इंजीनियरिंग के रास्ते पर, इसके रास्ते पर, BA BCOM के रास्ते पर चले, हटे तो होटल मैनेजमेंट की तरफ बढ़े तो। यू हैव टू बी यूनिक, अपनी सोच को यूनिक। उस बच्चे ने जिसने इस प्रोजेक्ट को किया था वो यूनिक था, पहला गुण ध्यान में रखना। दूसरा उसने बताया, हमने बड़ी सिस्टमेटिक वे में काम करी। दूसरा गुण है, यू हैव टू बी वेरी सिस्टमेटिक। मैं आपके सामने बड़ा हूं, मैं अभी अब जीवन में 25 वर्ष के जीवन में कोई भी काम ऐसा नहीं करता जो सिस्टमेटिक ना हो, और जो सिस्टमेटिक नहीं होते उन्हें सिस्टमेटिक लाने का प्रयास करता हूं, क्योंकि सिस्टमेटिक लाना, केवल सिस्टमेटिक होना ही जीवन का लक्ष्य नहीं है। जीवन का लक्ष्य है आसपास के आजूबाजू लोग हैं उनको सिस्टमेटिक बनाना। सिस्टमेटिक लाने के लिए प्यार से जी, क्या आप डांट करके नहीं कर सकते, जीव सम्मान का दुखा है, पहले ही बोला था, प्यार से सिस्टमेटिक बनाना, दूसरा इंपॉर्टेंट गुण। तीसरा गुण है सेल्फ कॉन्फिडेंस, आपके अंदर यह पूर्ण विश्वास होना चाहिए कि हम ये काम तो करेंगे, जो हमने नहीं कहा उसने बताया। उस व्यक्ति ने सिस्टमेटिक वे में विकिपीडिया पर जाकर के उस चींटी के सारी क्या क्या चींटी खाता है क्या क्या है उसको सिस्टमेटिक वे में किया था। उसके बाद उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस था, हतोत्साहित करने के बावजूद लोग हतोत्साहित, क्या पढ़ाई कर रहे हो, अरे हम तो ये वाला ज्वाइंट बेकार है, इसे पढ़ना बेकार है, अरे यहां तो मैं कितने दिन से पढ़े बेकार है ना, ये मत पढ़ो। ऐसी काफी समाज में लोग हैं आज, जो आपके मन में बार बार आप क्या सोचते हैं, मैं यहां काम करता हूं तो हमें समाज के लोग ना, इसरा सर क्या काम करने वहां जा रहे हो, बेकार है मत जाना, करने वाले हैं, समाज है, कौन मना करता, किसी के कान में ना सुनना। सेल्फ कॉन्फिडेंस हमें मिला है, प्रोजेक्ट मिला है, उसे करना है। सेल्फ कॉन्फिडेंस जो तीसरा गुण है। चौथा, हमें ईमानदार, ऑनेस्टी, हमें ईमानदार होना पड़ेगा अपने माता पिता के प्रति, अपने समाज के प्रति, अपने कार्य के प्रति, ईमानदार ना बोले। अभी सुबह हमें डॉक्टर साहब बता रहे थे, डॉक्टर संजय विश्वनाथन साहब, झूठ बोलने से क्या होता है, उसी को झूठ को ही मिलाने में हमारा पूरा एनर्जी लग जाता, सच बोलो ना, झूठ बोलने की जरूरत है, हमारे बच्चों को भी बताया। तो ये चौथा गुण है ईमानदार होना, ऑनेस्ट। पांचवा जो महत्वपूर्ण गुण है, टीम वर्क में काम करना, अकेले चना कोई नहीं पोड़ता। चींटी देखिए, एक चींटी की झुंड
कहां पहुंच जाती है और छोटा सा चींटी अपने से दुगना सामान लेकर के वापस आती है और खाती है। तो उसने कहा मैंने सीखा टीम वर्क में काम करना, टीम वर्क में काम करके देखो कोई प्रोजेक्ट यदि आप सभी बच्चे पढ़ते हैं चार पांच बच्चों का एक ग्रुप बना लो और उसी प्रोजेक्ट को पांच जगह बांट लो, पांचों मिलकर आधे आधे क्लब कर लो, एक साथ बनाओ, देखो कैसा काम होता है। हमारे होटल मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में टीम वर्क करते हैं, आप जाकर के देखिएगा अभी कैसे एक अच्छी अच्छी चीजें बना के रख देते हैं। टीम वर्क ये पांचवा गुण था। छठा गुण है जो हमारा है वो है इंटीग्रिटी एथिक्स, वो दोनों रखना है। और सातवां जो महत्वपूर्ण गुण है वी हैव टू बी हार्ड वर्किंग, जो काम को ठान लिया वो पूरा करके ही हटना चाहिए, जब तक काम पूरा ना हो तब तक सोना नहीं। इसके लिए एक कहानी है, बड़ा महत्वपूर्ण कहानी है, वो जो उसने ठान लिया, बच्चे ने ठान लिया इस चींटी की अच्छी तरह रखरखाव करेंगे और इसको अच्छा बनाएंगे। तो हार्ड वर्किंग होना, जब तक काम न पूरा होता तब तक आराम नहीं करना, ये शपथ ये सोचना चाहिए। ये सात वैल्यू ऑफ लाइफ के पॉइंट्स है जो एचआर के प्रोफेसर भी पढ़ाते हैं, लेकिन सिद्धांत कहां से निकल के आती है? शोध से, जब बच्चे खुद लर्न करते हैं। ऐसा सिद्धांत इस तरह से हम लोग यहाँ पे SRMIS की संस्थान में हमारे प्रोफेसर आचार्य जितने हैं ये सभी इसी तरह से शोध के माध्यम से पढ़ा करके जीवन मूल्य ही नहीं सभी विषयों की शिक्षा देते हैं, जिसका उदाहरण आप अभी देख रहे होंगे। हमारे सेफ, हमारे होटल मैनेजमेंट के प्रोफेसर सब बना बना करके एक्सपेरिमेंट कर करके उनको सिखाते हैं, प्रोजेक्ट देते हैं, तभी तो हम 7000 प्लेसमेंट प्राप्त करने अपने लक्ष्य को प्राप्त कर रहे हैं, संकल्प को सिद्ध कर रहे हैं। बच्चों समय बहुत लंबा नहीं लेना चाहिए, यदि ज़्यादा लंबा समय तक बोलेंगे तो जो बात मैंने महत्वपूर्ण बताई है वो जीवन से निकल जाता है, इसलिए महत्वपूर्ण बात को वहीं पर मैं विराम देता हूँ। मैं आई एम ट्राइंग टू इनकैप्सुलेट द जर्नी वट एवर आई एक्सप्लेन जस्ट नाउ। वी ऑल ऑफ यू हैव टू फॉलो द वैल्यू ऑफ लाइफ, वी हैव टू बी यूनिक, वी हैव टू बी वी हैव टू डेवलप ए सिस्टमेटिक अप्रोच ऑफ डूइंग एनी वर्क, वी हैव टू बी सेल्फ कॉन्फिडेंस, वी हैव टू फॉलो ऑनेस्टी इंटीग्रिटी and ethics in our life, and most important component is whenever you take any work you have to finish it, and by way of that you can complete your project, your journey. And SRMIST is always with you, our all professors, all the staffs are always supporting the young students, whoever is coming. आप आज मत सुनना आज तो आ गए, इसके बाद हमारी यात्रा यहीं पर खत्म हो गई, जब भी मौका लगे इधर से गुजरते हैं आइए, जैसे त्यागी साहब हमारे साथ जुड़ गए आते हैं, आप बच्चे भी आइए हमसे मिलिए, हमारे डिपार्टमेंट में जहाँ भी डिपार्टमेंट के लोग हैं, हमारे पोस्ट ग्रेजुएट के छात्र हैं, UG के छात्र हैं, वहाँ मिलिए। हमारे पास एक एंटरप्रेन्योरशिप सेल डॉक्टर संजय साहब ने बनाया है, जहाँ पर लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, वहाँ पर आइए जुड़िए, अपने नए नए विचारों को रखिए, जिस विचार पर हम सहयोग दे करके राष्ट्र निर्माण में ही नहीं हम समाज के निर्माण में, परिवार के निर्माण में आगे बढ़ें। और अंत में चूंकि यह विश्व पर्यटन दिवस, इसे वर्ल्ड टूरिज्म डे कहते हैं, इस अवसर पर हम सभी इकट्ठा हुए हैं तो यह संकल्प जरूर लें कि अपने जीवन में कम से कम साल में एक बार कोई ना कोई ऐसे स्थान पर यात्रा करें जहां पर जाकर के उस स्थान के महत्व को समझ सकें, और यदि उस स्थान के महत्व को समझेंगे तो जीवन में दूसरे को उस अनुभव को बताएंगे और इससे हम आगे बढ़ेंगे। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद मिश्रा सर। एंड राइटली सेड, अगर मैं सर की बातों को समअप करना चाहूँ तो सेल्फ कॉन्फिडेंस अगर आप में है तो आप यूनिक हैं, और सेल्फ कॉन्फिडेंस और यूनिकनेस आपको खुद ही प्रेरित करती है अपना कार्य सिस्टमैटिक वे में करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद सर। मूविंग अहेड, आप बच्चे देख रहे हैं मंच पे हमारे बीच एक शेफ हैं, और हमारे DR सर ने उनका जितना मैं समझती हूँ पूर्ण परिचय आपको दे दिया है, तो बहुत ज़्यादा परिचय कि मैडम कहाँ जॉब करते थे, क्या करते थे, आपके लिए आपके
मार्केटिंग प्रेस की जो बात है, दैट शी इज अ शेफ, उनके एक्सपीरियंसेस क्या थे, उन्होंने लाइफ में कहां से शुरू किया और किन रास्तों से होते हुए वो यहां तक पहुंची। जैसा कि सबने आपको बताया कि मास्टर शेफ सीजन 2 में टॉप 5 तक पहुंचे वो, और एक भीड़ में अपनी एक पहचान बना पाना, यही अपने आप में किसी इंसान की सबसे बड़ी पहचान है। इससे पहले कि मैं अपनी गेस्ट ऑफ ऑनर को इनवाइट करूं, मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारी ऑडियंस से कि वो तालियों की गड़गड़ाहट से स्वागत करें हमारे डीन एडमिशन डॉक्टर आरती महापात्रा सरकार। सो वेलकम सर। नाउ अब मैं इनवाइट करना चाहूंगी शेफ मिस विजय लक्ष्मी को, सो दैट शी विल बी इंस्पायरिंग यू ऑल दी स्टूडेंट्स, बहुत छोटे बच्चे हैं, थ्रू हर एक्सपीरियंसेस हर जर्नी एंड मेक यू गाइड थ्रू। ओवर टू यू। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच SRM यूनिवर्सिटी टू इनवाइटिंग मी, एंड ये मेरे लिए बहुत ही गर्व की बात है कि मैं आप सभी के सामने इतने अच्छे पावन दिन में खड़ी हूँ। और हेलो बच्चों, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? बहुत सारा लेक्चर और स्पीच और ज्ञान की बातें आज आपको मिली हैं। होप आप इन सभी बातों को याद रखेंगे कि नहीं। थोड़ा सा माहौल चेंज किया जाए, क्या कहते हैं, राइट? तो थोड़ा सा मैं अपने लाइफ टाइम एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करूंगी जो कि प्रैक्टिकल है। मैं मिश्रा सर से बिल्कुल सहमत हूँ जो उन्होंने साफ ज्ञान आपको दिया, और सच बताऊं तो वो सब मैंने फॉलो अप किया मेरे लाइफ में, और जिसके वजह से मैं आज आप सभी के सामने खड़ी हूँ। सो आई एम अ लाइव एग्जाम्पल इफ यू फॉलो दैट रूल, राइट? तो वो कैसे शुरुआत हुई? मैं भी आप सभी के तरह बचपन में मेरे छोटे भाई बहन थे, मैं सबसे बड़ी बहन हूँ, तो उस टाइम पे मैगी तो होता नहीं था, राइट? मैं 25-30 साल पहले की बात बता रही हूँ, मैगी तो होता नहीं था, तो हम लोग कुछ ना कुछ घर में बनाते थे स्कूल से आने के बाद। तो मैं बड़ी थी तो मैं कुछ ना कुछ बनाती थी, रोटी जो लेफ्ट ओवर रोटी है उसका कुछ ना कुछ चूरमा, इस टाइप से कुछ ना कुछ बना के अपने भाई बहनों के साथ हम इंजॉय करते थे। तब पेरेंट्स जॉब करते थे तो कोई रोकने टोकने वाला नहीं था, तो इस तरीके से मेरे अंदर पैशन जगा खाना बनाने को लेके। फिर धीरे धीरे मैं बड़ी हुई और जब मैं 14 साल की थी, मुझे याद है मैंने तब से खाना बनाना शुरू कर दिया था। एक ऐड आया था टीवी में टाटा चाय को लेके, टाटा चाय तो सभी पीते थे उस टाइम पे, बहुत अच्छा ब्रांड था, अभी भी है। तो टाटा चाय का एक ऐड आया कि जो स्लोगन लिख के भेजेगा उसको मिलेगा फर्स्ट प्राइज, जो कि है वॉच, रिस्क वॉच। तो मैंने एक स्लोगन लिख के भेज दिया, पोस्ट कर दिया कि टाटा चाय की वजह से मेरी सुबह बहुत ही सुहानी होती है, इस तरीके से 4-5 लाइन लिख के भेज दिया मैंने, और मुझे मिल गया वो अवार्ड जो कि ग्रेस्ट अवार्ड। तब मैं 14 साल की थी और तब मीडिया भी इतना बड़ा नहीं था, गूगल नहीं था, कुछ नहीं था उस टाइम पे। वो अवार्ड मिलना मेरे लिए बहुत बड़ी बात हो गई। फिर धीरे धीरे जब मैं 16-17 साल की हुई तो एक मिल्क मेड का ऐड आ गया दोबारा से कि जो एक अच्छी सी रेसिपी भेजेगा उसको मिलेगा एक बुक मिल्क मेड की तरफ से, बहुत बड़ा बुक था वो, और मैं उस बुक के लिए इतनी पागल हो गई। मैंने कौन सा रेसिपी, तो एक कुकीज का मैंने रेसिपी भेजा मिल्क मेड से बनाया हुआ, और वो रेसिपी उनको इतनी पसंद आई कि उन्होंने वो बुक ही मुझे भेज दी, अगेन आई वॉन्ट। तो लाइफ में मेरे साथ ऐसे अपने आप ही स्टार्ट हो गया मेरा गोल और पैशन। ये एक्चुअली बचपन में दिख जाता है, कई बच्चों को पता नहीं होगा, लेकिन वो जा रहे होते हैं किसी और लाइन में और उनका जो डेस्टिनेशन होता है वो कहीं और होता है। वो आपको थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे, जैसे मैंने आज देखा कई स्टूडेंट सैलेड इतने अच्छे से बनाया उन्होंने,
उन्होंने क्रिएटिविटी इतनी अच्छे से दिखाई, जबकि उनका पैशन कुछ और था, वो आईएएस बनना चाह रहा था या कुछ और बनना चाह रहा था। तो बचपन से ही कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी ऐसे आपके अंदर आ जाती है जो आपका पैशन और आगे जाके हो सकता है आपका डेस्टिनी बन जाए। तो फिर उसके बाद मैं बड़ी हुई, मेरी 20 साल की उम्र में शादी करा दी गई, और जिस फैमिली में मैं गई वहाँ मेरे जो फादर इन लॉ थे वो ऑलरेडी शेफ थे, तो वो इंटरनेशनल कुजीन का खाना बनाते थे, और मैं थी टिपिकल साउथ इंडियन फैमिली से, हम लोग डोसा इडली सांभर और इंडियन खाना रोटी सब्जी, और ये क्या बन रहा है, एकदम अलग ही कुछ बन रहा है। आई वाज शॉक, ये पिज्जा क्या होता है, ये 30 साल पहले किसको पता था पिज्जा क्या होता है, किसको पता था कीश क्या होता है। तो आई वाज लाइक मेरे क्यूरियोसिटी बढ़ गया कि अरे क्या बना रहे, मुझे भी सीखना है। और मैं इतनी पागल हो गई सीखने के चक्कर में कि मुझे दिन रात का भी होश नहीं रहता था, मैं कुछ भी कहीं से भी बुक से देख के कुछ ना कुछ बनाती रहती थी, ना गूगल ना यूट्यूब, कैसे सीखे, सीखना भी है कैसे सीखे। फिर मेरे फादर इन लॉ ने मुझे जॉब में लगाया एज ए प्राइवेट शेफ, मैं डिफरेंट एम्बेसीज में एज ए प्राइवेट शेफ काम करना शुरू करा, और साथ में TLC जो एक चैनल आता था फूड से रिलेटेड, मैं वो चैनल देखती थी, और उसमें डिफरेंट कंट्री में लोग घूमते हैं, ब्लॉगर्स घूमते हैं और उनके खाने को प्रेजेंट करते हैं। तो कुछ आइडियाज़ मेरे को वहाँ से मिल रहे थे, कुछ मैं डिफरेंट इंटरनेशनल एम्बेसीज में काम कर रही थी तो मैं उसमें से भी सीख रही थी। 14-15 साल, जैसे कि सर ने बोला, आपको एकदम ही प्लान करना होता है, यू नो, अपना गोल, अपना ड्रीम को प्रॉपरली एक प्रोजेक्ट बनाना होता है। 14-15 साल मैंने खूब मेहनत करी, और उस टाइम पे एज ए डॉटर इन लॉ, एज ए मदर, आपके पास इतना टाइम नहीं होता था कि आप एक इंस्टीट्यूट जाके ज्वाइन करें, और उस टाइम इंस्टीट्यूट भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट होते थे, ज़्यादा प्राइवेट सेक्टर नहीं होते थे कि आप सब काम छोड़ के। आजकल तो वर्किंग वूमन, आजकल चाहे वो मदर है या डॉटर इन लॉ है, सब जगह सब वो रेडी रहती हैं अपना ड्रीम को फोकस करने के लिए, लेकिन उस टाइम हमारी इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी कि हम अपना ड्रीम को फोकस कैसे करें। लेकिन मैंने अपने ड्रीम को नहीं छोड़ा, अपने पैशन को नहीं छोड़ा, और मैं पूरी फैमिली को भी यू नो जितना हो सके सपोर्ट करती थी, बेटी को, मेरी बेटी है उसको भी मैंने प्रॉपर टाइम दिया, और साथ में अपना जो मेरा पैशन है उसको फॉलोअप करा। अच्छा, 14 साल बाद मास्टर शेफ आता है अचानक से, देखिए डेस्टिनेशन, जब आप इतने हार्ड वर्कर होते हैं और आपके अंदर जुनून होता है, आपके अंदर पैशन होता है और आप ईमानदार होते हैं, तो भगवान कहीं ना कहीं आपको एक रास्ता दिखाई देता है, एक प्लेटफॉर्म दे ही देता है। जब मास्टर शेफ आया उसके 1-2 साल पहले मैंने सोचा यार मैं भी थोड़ा ट्राई करती हूँ कमर्शियल इंडस्ट्री में जाने के लिए, एज ए शेफ मैं काम करना चाहती हूँ, मेरे पास तो एक्सपीरियंस है। लेकिन मैंने 2-3 जगह ट्राई करा तो उनका यही कहना था कि मैम आपके पास कल्नरी डिप्लोमा नहीं है, और आप शायद क्या कहते हैं लेडीज हैं, थोड़ा ही कमर्शियल मेन का एरिया है तो आपको थोड़ा दिक्कत होगी। लेकिन मैंने कहा चलो ठीक है, मैं एम्बेसीज में ही करती रही। तो जैसे ही मास्टर शेफ आया 2012 में, अगर आप गूगल में सर्च करेंगे शेफ विजयलक्ष्मी फ्रॉम मास्टर शेफ इंडिया या शेफ विजयलक्ष्मी भी टाइप कर देंगे, आपको मेरा सारा प्रोफाइल आ जाएगा। सो मैंने कहा अच्छा मास्टर शेफ आ गया, मेरी बेटी ने भी बोला मम्मा आप भी जाओ आप भी जाओ, मैंने चलो बेटी को खुश करने के लिए चली जाती हूँ। तो मैं ऐसी अपना साउथ इंडियन कोकोनट राइस एंड चिकन बना के ले गई, मैंने कहा चलो इतने सारे लोग भी जरूरी थोड़ी ना आप लकी होंगे। और मैं पहुंची ये नोएडा फिल्म सिटी, आप यकीन नहीं मानेंगे यहाँ पर कम से कम रात से ही लाइन लग गई थी, और कम से कम उस टाइम पे 10,000 से 15,000 कंटेस्टेंट ऑल ओवर यू नो लाइक चंडीगढ़ शिमला सब जगह से आए हुए थे। उसमें से सिर्फ 2 लोगों को सेलेक्ट करा, एक मैं और एक देविका थी। I was totally shocked. ये क्या हो गया?
मैं तो अपनी बेटी को खुश करने गई थी कि चलो वो खुश हो जाएगी, मेरे को देखेगी, मैं यू नो एज ए कंटेस्टेंट आई हूँ, बट मुझे सेलेक्ट कर दिया टॉप 100 में। आई वाज सरप्राइज, मैं चलो ठीक है 100 में है, अभी आगे देखते हैं। फिर मुझे बॉम्बे बुलाया गया, मैं बॉम्बे गई, बॉम्बे में टॉप 50 में मुझे सेलेक्ट कर लिया अगेन, और टॉप 50 के बाद शो स्टार्ट हुआ। ये मेरे लिए एक ड्रीम था, रात दिन मेरे सपने में सिर्फ मास्टर शेफ ही आ रहा था। तो जो ड्रीम आपका होता है, आपका एक मैं इस बार इस साथ में मैं एक दो पॉइंट ऐड करूंगी बच्चों, कि जब आप कुछ भी सोचते हो या ड्रीम करते हो या आपके दिमाग में कुछ भी बार बार आता है, तो वो हो सकता है आपका डेस्टिनी हो। और आप जो भी सोचे, जिसमें भी कॉन्फिडेंस आता है आपको कि मुझे ये यू नो पथ फॉलो अप करना है, तो उसमें आपको कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है। और वो कॉन्फिडेंस आपकी आत्मा के अंदर से आता है, और वो आत्मा को भी आपको स्ट्रॉन्ग करना है आपके अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस से। जब आप कहेंगे हाँ मैं ये कर सकती हूँ, हाँ मैं ये कर सकता हूँ, राइट, तो उस टाइम पे कुछ भी हमारे पास फैसिलिटीज नहीं थी, तब भी हमने इतने बड़े प्लेटफॉर्म में गए और टॉप 50 से मैं टॉप 5 तक आ गई। और जहाँ से मेरी एकदम ही लाइफ की जर्नी चेंज हो गई, जिन लोगों ने मुझे रिजेक्ट करा था रेस्टोरेंट में, उन लोगों ने मुझे फेस वैल्यू के वजह से इनवाइट करा कि आप एज ए एग्जीक्यूटिव शेफ ज्वाइन कर लीजिए। कितना चेंज हो गया लाइफ में, वो किस लिए? एक तो आपका प्लानिंग, हार्डवर्क, सिंसियरिटी, ये तीन चीज आप में हो तो बाकी सारी चीजें अपने आप मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो ये मेरे छोटा सा लाइफ का एक्सपीरियंस था जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती थी। और इस प्रोफेशन के वजह से मुझे जितना हो सके ऑल ओवर इंडिया घूमने को मिला, और मैंने जगह जगह यू नो ट्रैवल करा, और मैं रिजॉर्ट जंगल लॉजेस में भी एज ए कॉर्पोरेट शेफ काम कर चुकी हूँ। तो जंगल के ट्राइबल फूड सब में मैंने बहुत डीपली रिसर्च करा है, मेरा ब्लॉग आया है, तो खाने को लेके मैंने बहुत एक्सपेरिमेंट करा है, और कम से कम 20-25 साल का मुझे एक्सपीरियंस है इन एवरी फील्ड। बीइंग ए साउथ इंडियन का तो मुझे है ही नॉलेज फूड का, साथ में मैं नॉर्थ इंडिया में पली बड़ी, तो नॉर्थ इंडियन कुजीन के बारे में भी बहुत अच्छा नॉलेज है। और इंटरनेशनल एम्बेसीज में काम किया, तो 14 साल मुझे इंटरनेशनल कुजीन का भी नॉलेज है। बाद में मास्टर शेफ्स के बाद मैं कमर्शियल इंडस्ट्री में जंप करी, तो 10-12 साल मैंने कमर्शियल इंडस्ट्री को दिया। तो ओवरऑल इन सबको मिला के अब मुझे ऐसा लगता है कि अभी भी कहीं ना कहीं आप सीखना ना बंद करें। 20-25 साल का एक्सपीरियंस होने के बाद भी मुझे कभी कभार छोटे बच्चों को देख के लगता है मुझे इनसे कुछ सीखना चाहिए। जब वो कुछ क्रिएटिविटी करते हैं तो मैं सीखती हूँ। तो सीखना कभी बंद नहीं करना है आपको, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना है, कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना है। तो इस प्रोफेशन की वजह से टूरिज्म हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में मेरा अपना एक नाम है, और मैं मेरे नाम के साथ मेरी मेहनत भी है। जहाँ भी मैं जाती हूँ अगर मैं अपनी मेहनत दिखाती हूँ तो वो अपने आप ही सेटिस्फाई हो जाते हैं। तो प्रोजेक्ट वर्क, मेहनत और ईमानदारी, ये तीन चीज आपने अपने लाइफ में गांठ बांध ली तो आप किसी भी फील्ड में सक्सेस हो सकते हैं। एंड यू ऑल आर वेरी लकी, आप SRM यूनिवर्सिटी की तरफ आसपास भी है और यह इंस्टीट्यूट में है, आप सब इतने लकी हैं। हमें तो चांस नहीं मिला, फिर भी हम कितना स्ट्रगल करके यहाँ तक पहुँचे हैं। आप लोग को तो देखिए कितने लकी हैं आप कि आपको घर बैठे सब कुछ मिल रहा है और आराम से आप इंस्टीट्यूट में बैठे हैं और सब यू नो गेन कर रहे हैं नॉलेज। और आप सभी के लिए इस तरीके के इंस्टीट्यूट डिज़ाइन करते हैं। आजकल सब बच्चे इंडिपेंडेंट रहे, आगे बढ़े, ये बात बिल्कुल ठीक है कि सब लोग इंजीनियर और ये आपका बीकॉम वगैरह में ही बिजी हैं। आप थोड़ा प्रोफेशन चेंज करके देखिए, ये भी एक रिस्पेक्टफुल प्रोफेशन है, और साथ में आपको पूरे वर्ल्ड में टूर
करने को मिलता है और साथ में आप इंजॉय करते कुजीन। खाने को लेके आप कभी भी फजी ना रहें, आप खाना सब इंजॉय करें, क्योंकि ये सब कुदरत ने, भगवान ने बनाया हमारे लिए, हमको इंजॉय करने के लिए। तभी आप अच्छा सोचेंगे, अच्छा बात करेंगे और लाइफ स्टाइल भी आपकी अच्छी रहेगी। थैंक यू वेरी मच। और इस स्पीच को मैं खत्म करती हूँ, ज्यादा बड़ा नहीं करती हूँ। ऑल द बेस्ट एवरी वन, राइट? थैंक यू। अच्छा, थैंक यू सो मच शेफ। और मैम ने आपको अपना जर्नी बताया, अब मैं आपसे पूछूंगी, आधी बात मैं बोलती हूँ और उम्मीद करूंगी आधी बात ये जो हमारे बच्चे बैठे हुए हैं, हमारे गेस्ट बैठे हैं, वो पूरी करेंगे। अगर कुछ आप शिद्दत से चाहें तो एग्जैक्टली पूरी कायनात उसे आप तक पहुंचाने में लग जाती है। सो दो बारी आपको सेम बात बताई गई, आसमान में सुराख कर सकते हैं, पत्थर तबीयत से उछालिए और जो आप चाहते हैं उसे शिद्दत से चाहिए, अपना 100% दीजिए, आप अपने करियर में, लाइफ में हमेशा आगे बढ़िए। आगे बढ़ते हैं हमारे चीफ के साथ मिस्टर ऋषभ टंडन, एंड सर इज द एरिया डायरेक्टर ह्यूमन रिसोर्स विद इंटरकॉन्टिनेंटल होटल्स ग्रुप। एक्चुअली सर का प्रोफाइल भी, उनका भी, उनके बारे में भी हमारे डिप्टी रजिस्ट्रार सर ने आपको बताया, और जो आपके जानने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात है, दैट सर इज ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर। अब आपके लिए जानना, व्हाट इज ह्यूमन रिसोर्स? ह्यूमन एंड रिसोर्स, सो द मोस्ट इम्पोर्टेंट रिसोर्स, जो सारे काम कर रहे हैं, जो सब कुछ मैनेज कर रहे हैं, आप और हम, हमको जो मैनेज कर रहे हैं वो है हमारे आज के चीफ गेस्ट। सो इस और ज्यादा ना बोलते हुए मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे आज के चीफ गेस्ट मिस्टर ऋषभ टंडन टू आई बी इनवाइटिंग हिम टू द डायस, एंड बिफोर सर प्रोसीड फॉर हिज एड्रेस, एज आई वुड बी रिक्वेस्टिंग मेंबर्स फ्रॉम टीम इवेंट मैनेजमेंट टू काइंडली ब्रिंग इनवाइट आवर डीन एडमिशंस टू द स्टेज टू द डायस सर प्लीज। एंड I would like to introduce our Dean Admissions Dr. R.P. Mahapatra to our Chief Guest and our Guest of Honor, and we'll be requesting our dignitaries to please felicitate sir and present him a colorful bouquet. Our Dean Admissions Dr. R.P. Mahapatra. ये है कैरिज्मा हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर और चीफ गेस्ट का। हम सम्मान करने चले थे हमारे डीन एडमिशन का, और ये है ह्यूमिलिटी हमारे डीन एडमिशन की कि उन्होंने हमारे चीफ गेस्ट और गेस्ट ऑफ ऑनर का सम्मान किया। सो ये है कैरिज्मा और ये है ह्यूमिलिटी। थैंक यू सर। एंड नाउ ओवर टू आवर चीफ गेस्ट मिस्टर ऋषभ टंडन। नमस्कार एवरीवन, and a very good afternoon to each one of you. Thank you to the entire SRM family for inviting me and giving us so much of honor and respect. So students, aap mein se kaafi log hain jo abhi 10th mein honge, 9th mein honge, 12th mein honge, aur kaafi dimag mein chalta rehta hai ki ab aage kya kare. Mera story bhi similar hai. इन द अर्ली 2000 मैंने 12th पास किया बरेली से, वेस्ट यूपी में ही है बरेली, और उसके बाद नहीं पता था कि आगे क्या करना है, तो सारे फॉर्म्स भर दिए, बीटेक भी भर दिया, बी फार्मा भी भर दिया, होटल मैनेजमेंट भी भर दिया। कुछ लोग कहते हैं करियर बाय चांस, कुछ होता है करियर बाय चॉइस। होटल मैनेजमेंट मेरे लिए, टू बी ऑनेस्ट विद यू, एक करियर बाय चांस था, लेकिन एक बार जब मैं एंटर कर गया उसके बाद, जैसा काफी कलीग लोगों ने बताया कि कुछ जगह मुझे घूमने को मिला, जॉब किया मैंने चाइना में, दुबई में, सिंगापुर में, काफी इंटरनेशनल असाइनमेंट्स भी किए। एक कंपनी है जिसके लिए मैं काम करता हूँ जिसका नाम है IHG इंटरकॉन्टिनेंटल होटल्स ग्रुप। इसके अलग अलग ब्रांड्स हैं, क्राउन प्लाजा, हॉलीडे इन, इंटरकॉन्टिनेंटल। इंडिया में हमारे तकरीबन 40 होटल हैं और दुनिया भर में तकरीबन 6000 होटल हैं इन 100 कंट्रीज।
हॉस्पिटैलिटी और ट्रैवल हमारे ब्लड में है, राइट? आई नो कोविड से पिछले 1.5 साल से एक ब्रेक लग गया था, लेकिन हम हर कोई अलग अलग जगह घूमना चाहता है, नई नई जगह जाना, रेस्टोरेंट में ट्राई करना चाहता है। इनफैक्ट आज मैं यहाँ आने में मेरा डिले हो गया था, इसलिए क्योंकि होटल लाइन का जो बिजनेस है, अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे होटल में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी ऑनवर्ड्स काफ़ी बिजी है, तो काफ़ी स्टाफ की ज़रूरत है, तो इसी कारण हम मेरा डिस्कशन चल रहा था, जिसके लिए मुझे थोड़ा डिले हो गया, क्योंकि कोविड से जो ब्रेक लगा था, अब वापस होटल्स 70-80% ऑक्यूपेंसी पे वापस आ गए हैं। स्टूडेंट्स को मेरा सिर्फ एक ही सुझाव है और एक ही सजेशन है, अगर इस इंडस्ट्री में ग्रो करना है तो दो क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए। पहला है ज्योग्राफिकल मोबिलिटी, मतलब अगर आपको अपॉर्चुनिटी शायद कोची में मिले या कैनबेरा में मिले या जोहानिसबर्ग में मिले, आप अगर ज्योग्राफिकली मोबाइल हैं तो आप जल्दी ग्रो करेंगे। हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री का यही फायदा है कि आपको अपॉर्चुनिटीज दुनिया भर में कहीं पे भी मिल सकती हैं। अगर दुनिया में 196 कंट्रीज हैं, आपके पासपोर्ट में काफी कंट्रीज के स्टैंप लग सकते हैं। दूसरा है फंक्शनल मोबिलिटी, हो सकता है कि आप करियर स्टार्ट करें एक डिपार्टमेंट में, मे बी इन किचन और मे बी इन सर्विस, लेकिन आगे अगर आपको ग्रो करना है, अगर हायरार्की में ऊपर और आगे जाना है, अगर आप फंक्शनली मोबाइल हैं तो आपकी तरक्की जल्दी होगी। सो होटल मैनेजमेंट जो एक करियर है, उसके थ्रू मैंने भी दुनिया की काफ़ी कंट्रीज देख ली हैं, और आशा करता हूँ कि स्टूडेंट्स आप लोग फ्यूचर में हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट को एक अच्छा करियर ऑप्शन की तरीके से देख सकते हैं। इंडिया का टूरिज्म, जैसा आप सभी ने जाना कि बढ़ रहा है, हर साल इसमें तरक्की हो रही है। अभी तो सिर्फ डोमेस्टिक ट्रैवल खुला है, और होटल और ट्रैवल बिजनेस तकरीबन 70% पे वापस आ गया है। इमेजिन कीजिए जब इंटरनेशनल ट्रैवल खुलेगा विद ऑल दी प्रोटोकॉल्स, सो ये इंडस्ट्री के अलग लेवल पे जाएगी। जैसा बहुत से लोग बोलते हैं फाइनेंस में कि स्टॉक मार्केट में तब इन्वेस्ट करना चाहिए जब चिप्स डाउन हो, इस समय चिप्स डाउन है। अगर जो बच्चे एडमिशन अभी लेंगे, आने वाले 3 साल के बाद का जो हॉस्पिटैलिटी और जो इंडिया का ग्लोबल इमेज है, उसमें काफ़ी प्रोग्रेस हो रही है। हर साल हम 7-8% ग्रो कर रहे थे बिफोर कोविड, लेकिन आई थिंक अभी जो कोविड की सेकेंड वेव के बाद जो बाउंस कर रहे हैं, वो काफ़ी स्पीड में हो रहा है। सो आई विश ऑल द स्टूडेंट्स द वेरी बेस्ट एंड थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू टॉक टू यू। थैंक यू सो मच मिस्टर ऋषभ। और मैं अभी देख रही थी, हमारे कुछ बच्चे इम्पेशेंट हो रहे थे, वो बाहर जाना चाह रहे थे। आप बच्चों, कुछ कॉम्पिटिशन्स थे आज, वो आपके लिए ही थे और आपने ही उसमें पार्ट लिया। उनके रिजल्ट्स भी हैं अभी हमारे साथ। जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है, वो विनर्स को अनाउंस करना है। आपको नहीं पता आप में से कौन है, पता क्या चला? हमने तो यहाँ विनर अनाउंस किया और वो विनर यहाँ है ही नहीं, तो लॉस किसका? आपका। तो इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए, क्योंकि अब आपने जो इतना एफर्ट डाला, मेहनत करी है, सुबह से रंगोली बनाई, सैंडविचेस बनाए, सो वेरी टेस्टी, आपने सैलेड बनाया, पोस्टर बनाया, सो अब उनके रिजल्ट्स का टाइम है। सो अब सबसे ज्यादा पेशेंस रखना बनता है, और थोड़ी सी शांति तभी आप अपना नाम ढंग से सुन पाएंगे, वरना मैं यहाँ से पुकारते रहूंगी और उस बच्चे को अपना नाम पता ही नहीं चलेगा। सो उम्मीद करते हैं इस टाइम पे बच्चे जो है पूरी कंसेंट्रेशन के साथ अपना नाम सुनेंगे, और जो भी विनर्स हैं उनके लिए आप सारे बहुत ही पूरे दिल से उनका स्वागत करेंगे और तालियां बजाएंगे। सो हम पहले शुरू करना चाहेंगे मैं नेम्स अनाउंस कर रही हूँ और वो सारे बच्चे यहाँ स्टेज तक पहुंच जाएं। वेस्ट मटेरियल इवेंट के लिए मिस विधि शर्मा एंड कशिश फ्रॉम स्कूल महर्षि विद्या मंदिर, विधि शर्मा एंड मिस कशिश वर महर्षि विद्या मंदिर फॉर फर्स्ट प्राइज, सेकेंड सचिन एंड शिवा फ्रॉम थ्री डॉट्स पब्लिक स्कूल, सचिन एंड शिवा फ्रॉम थ्री डॉट्स पब्लिक स्कूल, स्वाति एंड इशिका फ्रॉम सेंट थॉमस स्कूल थर्ड प्राइज। So, Vidhi Sharma and Kashish from Maharshi Vidya Mandir, Sachin Shiva from Three Dots Public School,
Swati and Ishika from St. Thomas School. Now moving on to Rangoli competition. First is Sia from Ambedkar Inter College. Second is Harshita and Harshita Vasu, Holy Public School. And third is Mahi from Modern Academy. Mahi from Modern Academy. Now sandwich competition ke winners, first is Ridham Tyagi and Akshita Sharma from Three Dots School. Second, Anshika Chaudhary and Tanu Chaudhary from VT Public School. Third, Jia Sharma and Himani Chaudhary from Modern Academy. Salad making, first Anshika and Rishika from Modern Academy. Second, Mayank and Rupanshu from VT School. Third, Ravinder Kumar and Jay Kumar from VT. And for poster making, first is Mahi from Modern Academy. Second, Megha from B.R. Ambedkar. And third, Mrs. Satyam from B.R. Ambedkar School. Best of face, first is Vidhi Sharma and Ms. Kashish from Maharishi Vidya Mandir. Vidhi Sharma and Kashish from Maharishi Vidya Mandir, first prize for best out of face competition. Talia Bachi Rani Chani, second Sachin and Shiva from Three Dots Public School. Third is Swati and Ishika from St. Thomas. Rangoli competition, first is Sia from Ambedkar School. First is Sia from Ambedkar Inter College. Second, Harshita and Vasu from Holy Public School. Holy Faith School. Third is Mahi from Modern Academy. Innovative sandwiches. First is Ridham Tyagi and Akshita Sharma from Three Dots Public School. Second is Anshika Chaudhary and Tanu Chaudhary from VT Public School. Bacho, taliyan bajte rehni chahiye. Third is Jia Sharma and Himani Chaudhary from Modern Academy. From Modern Academy. Salad making, first Anshika and Ritika from Modern Academy. Second, Mayank and Rupanshu from VT Public School. And third is Ravinder Kumar and Jay Kumar from VT Public School. Second, Mayank and Rupanshu from VT. And third, Ravinder Kumar and Jay Kumar from VT Public School. Third is Ravinder Kumar and Jay Kumar from VT Public School. Last is poster making. First is Mahi from Modern Academy. Poster making, first Mahi from Modern Academy.
First Mahi from Modern Academy, second Megha from B.R. Ambedkar Inter-College, and third Satyam from B.R. Ambedkar Inter-College. Congratulations to all the winners and thanks to our dignitaries for doing the honors. And I request that the dignitaries to please take seat in the audience. And I'll be requesting members from team event management to please clear the stage. Members from team event management are requested to please clear the stage. कोशिश करें टूरिज्म के बारे में बताया कि टूरिज्म है क्या, बट एक्चुअली अगर समझा जाए, क्योंकि आप यू आर नॉट समवन फ्रॉम कॉलेज और इंडस्ट्री या समथिंग, आप सब अभी बच्चे हैं, तो आपके लिए सबके एड्रेस में से क्या, व्हाट इज द जिस्ट ऑफ ऑल द एड्रेसेस, व्हाट इज इट टेक अवे फॉर यू ऑल? इफ आई आस्क यूपी कि आपने सबका एड्रेस सुन लिया, एक पॉइंट जो सबने आपसे कहा, आप जब हैं जहां हैं जो काम कर रहे हैं उसे अपनी पूरी शिद्दत से करें और उसमें अपना 100% दें। तो अभी आप सब यहां ऑडिटोरियम में बैठे हैं और किसी इवेंट के लिए बैठे हैं और हर किसी ने आपको बताया कि आप जो भी काम कर रहे हैं उसको अपने 100% डेडिकेशन और कॉन्ट्रीब्यूशन के साथ करो। तो जब वेन यू ऑल आर सिटिंग इन एन ऑडिटोरियम फॉर सम सेलिब्रेशंस, आपसे उम्मीद की जाती है कि आप वो सेलिब्रेशंस का हिस्सा पेशेंट्स के साथ बनेंगे। मैं टीचर्स से भी रिक्वेस्ट करूंगी, द टीचर्स दोज हु आर अकंपनीइंग दीज स्टूडेंट्स, ऑल द टीचर्स आर काइंड आर प्लीज रिक्वेस्टेड टू प्लीज be with their students and try to manage them, because sometimes shayad bhook bhi lag sakti hai bachcho ko. So just for few more minutes, aap mein se hi kuch bachche hain jo shayad yahan pe aake cultural performance apni dena chahte hain. Having ceremony is also constitute India into a so
sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity and to promote among them all fraternity and showing the unity of the individual and the unity and integrity of the nation. Thank you. आज अभी जब हमारी शेफ विजयलक्ष्मी आपसे बात कर रही थी और एक बात जो निकल के आई थी, भीड़ में अपनी एक अलग पहचान बनाना, ये दो बच्चे हर्षिता एंड वशु, इन्होंने आगे बढ़ के बाहर निकल के इतने बच्चों में दे जस्ट टुक इनिशिएटिव एंड दे जस्ट सेड समथिंग, सो होप आपने शायद उनकी कोशिश को समझा होगा, और अगर समझा है तो आपसे वंस अगेन आई रिक्वेस्ट टू गिव देम अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज, ये आपने सुनी है, थैंक यू बच्चों, थैंक यू सो मच। एंड नाउ मूविंग अहेड, एज द स्टेज इज बीइंग क्लियर्ड बाय द टीम इवेंट मैनेजमेंट, द नेक्स्ट इज द फोक डांस परफॉर्मेंस बाय द स्टूडेंट्स फ्रॉम होटल मैनेजमेंट ऑन देखो अपना देश, आज का थीम है इनक्रेडिबल इंडिया देखो अपना देश, so I'll be requesting the students from hotel management stage is all yours bachcho. Thank you.
actually rangini performance team from the students of hotel management. Next is next performance is martial art demo by Mr. Prince Verma from Dr. B.R. Ambedkar Inter College. The faculty in charge of B.R. Ambedkar Inter College is requested to please coordinate with Mr. Prince Verma. Okay, fine. Now we can see him. And students, I request you to give him a huge round of applause. Prince Verma is here for martial art demo. जैसे एक पोस्टर में दिख रहे हैं उनसे कुछ तो इंस्पिरेशन आपको लेनी चाहिए कि आप सारे बच्चे भी एक जो है प्रॉपर डिसिप्लिन पोस्टर में हो जाएं। He is not leaving a millimeter of his posture. आप खुद देख सकते हैं इतनी देर से वो अपने उसी स्टांस को लेके खड़े हुए हैं। सो आपसे भी उम्मीद है कि आप जहाँ हैं आपको उसके जिस जगह पर है उस जगह के डिसिप्लिन को एक मेंटेन करना चाहिए। Commendable it is. Actually, sincerely. So before he starts with his act, आप एक बार तो उनका हौसला अफजाई अपनी तालियों के साथ कर सकते हैं। Come on!
शायद इंतजार का फल एक्चुअली मीठा था. थैंक यू सो मच एंड अमेजिंग फ्रेंड्स. थैंक यू. मूविंग अहेड, द नेक्स्ट परफॉर्मेंस इज अगेन फ्रॉम डॉक्टर बी आर अम्बेडकर इंटर कॉलेज इटसेल्फ एंड इट्स फ्रॉम मिस्टर अमित शर्मा. A dance act by Mr. Amit Sharma. Thank you, madam. And good afternoon to everyone. I am honored and lucky today that we have given the invitation to the different schools and we have organized the competitions. And finally, you came and you have shown your creativity.
एंड विद द बिजी शेड्यूल आई वुड लाइक टू थैंक आवर चीफ गेस्ट मिस्टर ऋषभ टंडन एरिया डायरेक्टर ह्यूमन रिसोर्स क्राउन प्लाजा गेटे नोएडा एंड आई वुड लाइक टू ऑल्सो थैंक टू आवर गेस्ट ऑफ ऑनर सेलिब्रिटी शेफ शेफ विजय लक्ष्मी थैंक यू मैम फॉर योर गिविंग योर वैल्यूएबल टाइम टू अस and it is a memorable I will say that this is a memorable day to us and for the SRM that you have came and thank you sir and thank you so much over to you ma'am thank you so much sir and before I request you all for national anthem I would like to conclude I started with the sheikh I would like to conclude with the sheikh यूं तो घर में ही सिमट आई है दुनिया सारी ड्यूरिंग दिस कोविड पैंडमिक एक्चुअली एंड द ग्रोथ ऑफ टेक्नोलॉजी यूं तो घर में ही सिमट आई है दुनिया सारी हो मयसर तो कभी दुनिया घूम के देखो विद दीज वर्ड्स आई विल रिक्वेस्टिंग एवरीवन टू काइंडली स्टैंड अप टू राइज फॉर नेशनल एंथम मैं तो कबाड़ी की गारंटी नहीं दी।